السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. أما بعد، محترم ناظرین کرام، آج جیسا کہ اعلان کیا جا چکا تھا یا جیسا کہ اعلان کیا جا چکا ہے کہ آج ایک بہت اہم پروگرام پیش کیا جائے گا، اور جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں وہ ہم سے اور آپ سے مخفی نہیں ہیں. آج کا ٹاپک ہے کورونا اور اس سے بچنے کے احتیاطی تدابیر. میں آپ تمام حضرات کا اس زوم اپلیکیشن میں استقبال کرتا ہوں، اور آپ تمام حضرات کو اہلاً وسہلاً مرحبا پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس مجلس کو کامیاب بنائے، اور جیسا کہ پہلے اعلان کیا جا چکا ہے کہ ہمارے اس پروگرام میں بہت ہی اہم لوگ شرکت کر رہے ہیں، اور میں نے کوشش یہ کی ہے کہ اس پروگرام میں ایسے لوگوں کو بھی رکھا جائے جن کا تعلق طب سے ہے، میڈیسن سے ہے، اور ایسے لوگوں کو بھی رکھا جائے جو علوم شرعیہ کے ماہر ہیں. ہمارے پینل میں چار لوگ ہیں. سب سے پہلے میں تعارف کرانا چاہوں گا، ڈاکٹر نور احمد جدوئی جو ڈبلن آئرلینڈ سے ہیں، پروفیسر آف انٹرنیشنل میڈیسن ایٹ کنگ فہد یونیورسٹی ہاسپٹل الخبر. ہمارے دوسرے مہمان ہیں جو تعارف کے محتاج نہیں ہیں، ڈاکٹر وسیم المحمدی المدنی، اسسٹنٹ پروفیسر ہائر یونیورسٹی. ہمارے تیسرے مہمان ہیں فضیلت الشیخ مسیح الدین کفایت اللہ المدنی حفظ اللہ جو قطیب دعوت سینٹر میں دعوتی فرائض انجام دے رہے ہیں. اور ہمارے چوتھے مہمان ہیں فضیلت الشیخ برویق عالم الطاف المدنی حفظ اللہ، وہ بھی شیخ مسیح الدین المدنی حفظ اللہ کے ساتھ قطیب دعوت سینٹر میں دعوتی فرائض انجام دے رہے ہیں. تو آپ تمام حضرات کا اس پروگرام میں استقبال ہے. میں بہت ہی مختصر آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں رکھنا چاہوں گا کہ حالیہ دنوں لوگوں کی کوئی بھی مجلس کورونا وائرس سے خالی نہیں ہوتی ہے. ان دنوں ہر مجلس میں جہاں کہیں بھی آپ جائیں گے، سلسلے میں گفتگو کرنے والے کچھ تو خیر خواہی اور امانتداری کے جذبے والے ہیں جو اس کے متعلق جو ثابت شدہ چیزیں ہیں اسی کے بارے میں بات کرتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو افواہوں اور جھوٹی خبروں کو بڑھاوا دینے میں کافی مزہ لیتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے پاس آدھی معلومات ہیں اور ان معلومات کو لے کر کے لوگوں کے بیچ میں باتیں کرتے ہیں. بہرحال کچھ بھی ہو، یہ جو کورونا وائرس ہے خطرناک وبا اور بیماری کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور جیسا کہ ہم سارے لوگ جانتے ہیں کہ یہ بیماری چائنا سے شروع ہوئی تھی، اور جیسا کہ ہم سارے لوگ جانتے ہیں کہ یہ بیماری چائنا سے شروع ہوئی تھی اور اب پوری دنیا کو تقریباً اس نے اپنے چپیٹ میں لے لیا ہے. اسی لیے ہمارے بیچ میں ڈاکٹر نور صاحب موجود ہیں. میں ابھی انشاءاللہ اس سے آپ کی ملاقات بھی کرواؤں گا، اور وہ ہمارے سوالات کے جواب بھی دیں گے تاکہ اس پروگرام سے خاطر خواہ فائدہ ہو سکے. اور میں آپ تمام حضرات سے یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ پروگرام جو ہے زوم پروگرام، زوم اپلیکیشن، یہ ایک اہم پروگرام ہے جس کے ذریعے سے آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر کے دعوتی یا کوئی بھی کام سر انجام دے سکتے ہیں. تقریباً میرے ساتھ 56 لوگ جڑ چکے ہیں اس دور میں
जब आपका घर से निकलना महाल है। तो ऐसे दौर में अगर आपको 56 लोग मुख्तलिफ जगहों से मिल सकते हैं, इसमें इंडिया के भी लोग हैं, पाकिस्तान के लोग भी हैं, ब्रिटानिया के भी लोग भी हैं, ऑस्ट्रेलिया के लोग भी हैं, सऊदी से भी हैं, मुख्तलिफ जगहों से लोग यहाँ पर मौजूद हैं। तो एक बार फिर हम आप तमाम हजरात का इस्तकबाल करते हुए अपनी बात को यहाँ से शुरू करते हैं कि देखें बातें बहुत सारी हैं जो हमारे पास है, लेकिन आज मैं कुछ ना कह करके आप लोगों की मुलाकात सबसे पहले अपने मेहमानों से कराना चाहूंगा। और मैं देख लूँ कि हमारे डॉक्टर साहब कहाँ हैं, शेख परवेज साहब आ चुके हैं, हमारे शेख परवेज साहब जो हमारे मेहमान हैं, डॉक्टर वसीम अल मोहम्मदी जो यूनिवर्सिटी ऑफ हायर में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं वो भी तशरीफ ला चुके हैं, और हमारे एक मेहमान दिख नहीं रहे हैं, शेख मसीउद्दीन मदनी फिरोजा, शेख मसीउद्दीन साहब से मैं कहूंगा शेख अपना अगर आप कैमरा खोल लेंगे तो मुझे आपको पहचानने में आसानी होगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने अपने कैमरे बंद कर रखे हैं। तो मैं ये कहूंगा कि हमारे जो मेहमान हजरात हैं वो अगर अपना कैमरा खोलेंगे तो मुझे पहचानने में आसानी होगी। देखें ये एक जो बीमारी है कोरोना, इसको आप कह सकते हैं कि माशरे में फैलने वाली बीमारियों की जो है सही और शरई दोनों तरह से उसके असबाब होते हैं, और उन असबाब का ढूंढना हमारे और आपके ऊपर फर्ज है। तो इस तरीके से आप तकरीबन हमारे चारों मेहमान आ चुके हैं, और सबसे पहले मैं तारुफ कराना चाहूंगा आपका डॉक्टर नूर अहमद जतोई साहब से। डॉक्टर नूर साहब हमारे बहुत ही बेहतरीन इंसान हैं और खिदमत खल्क का जज्बा रखते हैं। जैसे ही मैंने इनसे आज के इस प्रोग्राम के ताल्लुक से बात किया तो बहुत ही मसरूफियात के बावजूद भी डॉक्टर साहब ने हाँ कहा, तो मैं इसके लिए शुक्रगुजार हूँ आपका डॉक्टर साहब। और मैं आपको आपका माइक खोलना चाहूंगा ताकि आप हमारे नाज़रीन को बतला सकें कि फिलहाल पहले आप अपना तारुफ पेश करेंगे कि आप कहाँ से हैं, क्योंकि आप पेश करेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा। इसलिए मैं माइक खोलना चाहूंगा डॉक्टर नूर अहमद जतोई साहब का, जो प्रोफेसर ऑफ इंटरनेशनल मेडिसिन एंड किंग फहद यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल खबर में होते हैं। इस तरह से मैंने माइक खोल दिया है डॉक्टर नूर साहब का। डॉक्टर नूर साहब अब आप बोल सकते हैं। बहुत मेहरबान प्रवेश साहब अपने टाइम दिया और अपनी वाइफ किया मुझे। अच्छा मेरा नाम नूर अहमद है, मैं पाकिस्तान से हूँ और ओरिजिन पाकिस्तान से, लेकिन फिर आयरलैंड चले गए, फिर आयरलैंड से होके हम फिर सऊदी अरब में आए, और मैं यहाँ पर प्रोफेसर हूँ इंटरनल मेडिसिन का, और मेरी स्पेशलिटी है वेस्कुलर मेडिसिन की। तो इंशाल्लाह आपके साथ रहेंगे और जो आपके क्वेश्चन होंगे मेडिकल के रिलेटेड कोरोना वायरस से उसके जवाब देंगे। जज़ाकल्लाह खैर डॉक्टर नूर साहब। हमारे दूसरे मेहमान हैं डॉक्टर वसीम मोहम्मदी अलमदनी हफिज़ुल्लाह, जो तारुफ के मुहताज नहीं हैं, जिन्हें हम सोशल मीडिया पर भी देखते रहते हैं, उनकी तहरीरें भी पढ़ते रहते हैं, उनसे मुलाकात भी होती है, तो बहुत ही वालेहाना इस्तकबाल करते हैं, और उनसे हम लोगों ने बहुत इस्तफादा किया है। वो अगरचे हमारे मुआसिर हैं और हमारे साथियों में से हैं, लेकिन जब भी मिलते हैं हम लोग तो कुछ ना कुछ उनसे हासिल कर लेते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला शाह मोहतरम को सेहत तंदुरुस्ती से नवाजे। अब डॉक्टर वसीम मोहम्मदी साहब का माइक खोलना चाहूंगा, और मैं अपने चारों मेहमान का माइक खोल करके रखूंगा, और जब जब उनसे सवाल किया जाएगा तो आप अपना सवाल देंगे। मैं मतवज्जे होता हूं डॉक्टर वसीम साहब जो फिलहाल यूनिवर्सिटी ऑफ हायर यूनिवर्सिटी में है और वहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर है। जी डॉक्टर साहब, शेख सलीम जी वो एसी चालू कर दीजिए और कम कर दीजिए, 22 भी कर दीजिए। सबसे पहले मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस मौके पर मुझे बुलाया, और इस सिलसिले में कुछ बातें आप करना चाहते हैं या कुछ सवाल आप रखना चाहते हैं। अल्लाह ताला के द्वारा कि अल्लाह ताला उनके मुनासिब जवाब देने की तौफीक दे, जिससे आम लोगों को अपने दोस्त और दीगर नाज़रीन और सामीन को फ़ायदा। मैं मदीना यूनिवर्सिटी में मैंने डिग्री की है और फिलहाल मैं पहले जज़ाकअल्लाह खैर डॉक्टर साहब, बारकअल्लाहु फीकुम। मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि अब तक तकरीबन 67 लोग ज्वाइंट हो चुके हैं, और मैं आप लोगों से कहूँगा कि आप अपने मोबाइल से ये लिंक जितना शेयर कर सकते हैं शेयर करें, क्योंकि ये टॉपिक बहुत ही अहम है, और हमारे यहाँ जो मेहमान आए हैं वो भी बहुत अहम हैं। वो अपनी तमाम तर मसरूफियात और मशगूलियात को छोड़ करके उन्होंने लब्बैक कहा है,
हम उस पर जितना उनका शुक्र अदा करें कम है। तो अब मैं हमारे जो तीसरे मेहमान हैं शेख मसीउद्दीन किफायतुल्लाह मदनी हफिज़हुल्लाह, मैं माइक उनका खोलूंगा शेख साहब का। शेख साहब आपसे गुजारिश है कि आप अपना कुछ मुख्तसर सा तारुफ पेश करें ताकि हमारे हमारे जो हाजरीन हैं वो आपके बारे में कुछ मुख्तसर जान सकें। जज़ाकअल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मसीउद्दीन मोहम्मदी अलमदनी है। मैं जाम मदिया मसूरा मालेगांव से फरागत हासिल करके जामिया इस्लामिया मदीना कुबरा से कुरीत मदी से लिसांस किया हूँ, और उसके बाद वहाँ से फरागत के बाद अदीब दाव सत्तर में दाऊद तबलीग का फरीदा अंजाम दे रहा हूँ। और उसके बाद हम आपका शुक्रगुजार हैं कि आपने जो ये प्रोग्राम माशाल्लाह दरियाफ्त किया है और इसके ज़रिए से लोगों को दीन की बातें और अपने दीन से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपकी इस कोशिश को काविश को कामयाब करे और लोगों को फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। जज़ाकअल्लाह खैर शेख मसीउद्दीन साहब। हमारे जो चौथे मेहमान हमसे ज़रा मिल लेते हैं फिर अपनी बात आगे बढ़ाते हैं। हमारे चौथे मेहमान हैं वो हमारे हमनाम ही हैं शेख परवेज़ आलम अल्ताफ मदनी हफिज़हुल्लाह। हम लोग मैं बताता चलूँ कि हम जब पढ़ते थे तो हम दोनों साथ ही में थे और कुछ आगे पीछे थे, एक साल दो साल के। तो इत्तेफाक हमारे साथ ये हुआ कि एक दफ़ा उनको जाना था दिल्ली, मुझे मुंबई जाना था, तो एक बार मैं टिकट उनका ले लिया, पहले रिसीव कर लिया और मैं दिल्ली चला गया, उनको बेचारे को मुंबई जाना पड़ा। बहरहाल ऐसा कुछ हुआ था। और इत्तेफाक ये है कि इस वक्त भी जब हम काम कर रहे हैं तो हम दावा सेंटर में और करीब करीब हैं और आम दोस्त मिलते रहते हैं। अल्लाह ताला शेख को सेहत और तंदुरुस्ती नवाजे। और मैं अब शेख साहब का माइक खोलूंगा। शेख परवेज़ साहब माइक आपके साथ। हकीकत में बहुत ही खुशी की बात है कि आपने यहाँ पर सारे लोग अपने अपने घरों के अंदर हैं, आपने इतने सारे लोगों को इकट्ठा जमा किया और दीन की बातें पहुँचाने की आपने कोशिश की। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको इसका अजर अज़ीम अता करे। जैसा कि शेख मुहतरम ने मेरे तारुफ के तारुफ से बताया कि मेरे हमनाम हैं, मेरा नाम आलम अल्ताफ हुसैन है और मैंने जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा से फरागत हासिल की। और इससे पहले मैं जामिया इस्लामिया सनाबिल से फरागत हासिल की, उसके बाद जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा से। और मैं कतई इस्लामिक सेंटर में तकरीबन 12 साल से दीनी और दावती फरीदा अंजाम दे रहा हूँ। और आज से मुहतरम ने मुझे मौका दिया कि मैं भी कुछ नसीहत की बातें आप तमाम लोगों के सामने पेश कर सकूँ। इस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जज़ाकअल्लाह खैर। मशायख की आप लोगों ने मुशावरा किया, लेकिन मैं प्रोग्राम को शुरू करने से पहले एक लेटर कहीं से आया है जो मुझे दस्तियाब हुआ है व्हाट्सएप के ज़रिए से। मैं उसके ज़रिए से आप लोगों को बतलाना चाहता हूँ कि कोरोना है कितना ख़तरनाक। नाम पहले हम सुनते थे जब वो चाइना में था, जब वो कहीं और था, लेकिन जब वो सऊदी अरबिया के अंदर आ गया और यहाँ के हालात जिस तरह से मतलब बद से बदतर होते चले जा रहे हैं, अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए हम सारे लोगों की। और यहाँ जिस तरह से हुकूमती पैमाने पर और ये कह लीजिए कि जंगी पैमाने पर यानी 24 आवर्स यहाँ के लोग इसको रोकथाम करने के लिए तदाबीर इख्तियार कर रहे हैं और जिस तरह से होते हैं, जिस तरह से हो सकता है उसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक के बाद। इस फील्ड के हमारे डॉक्टर नूर साहब मौजूद हैं और इत्तेफाक से वो सरकारी हॉस्पिटल में हैं, तो वो आप मुझे इंशाल्लाह रोशनी डालेंगे। मैं जब उससे कहूँगा अभी कुछ देर के बाद, वो बेहतर बता सकते हैं कि सऊदी अरबिया इस वायरस से लड़ने के लिए क्या कुछ नहीं कर रहा है। लेकिन कब इसके कि मैं माइक ट्रांसफर करूँ डॉक्टर नूर साहब को, मैं वो खत आपके सामने पैगाम जो आया हुआ इटली से, मैं वो आपके सामने पढ़ करके पेश करने की कोशिश करूँगा। लिखा है, इटली दुनिया को पैगाम दे रहा है, सुनो और हिदायत पर अमल करो कबल इसके कि बहुत देर हो जाए। इटली से एक खत आया है जिसका टॉपिक यही है, सलामती हो सबके लिए, हम इटली में रहते हैं, इटली के शहर मैलान में। मैं आपको बताना चाहता हूं और वजाहत करना चाहता हूं कि यहां जिंदगी कैसी है। यहां बहुत तकलीफ दे हालात है। मैं बताना चाहता हूं कि आप किसी किस्म की कोई गलती ना करें और हमसे जो गलतियां हुई हैं उनसे सबक हासिल करें। हम इस वक्त मुकम्मल कैद में हैं, हम गलियों में नहीं जा सकते, पुलिस हर जगह अलर्ट है और हर उस शख्स को गिरफ्तार कर रही है जो अपने घर से बाहर निकलता है।
हर चीज बंद है, कारोबार, बाजार, दुकानें और तमाम गलियां बिल्कुल सुनसान है। दुनिया के इख्तिताम जैसा महसूस हो रहा है, कयामत का मंजर पेश कर रहा है वो इटली जो बहुत खूबसूरत हुआ करता था। इटली जो कि पुरौनक जिंदगी की अलामत है, एक रोशन मरहले से अंधेरे और तारीख मरहले की तरफ धकेला जा रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे जंग से तबाह हाल मुल्क हो। एक हकीकत है कि मैं कभी नहीं चाहता था कि ऐसे हालात में जिंदगी गुजारूं। लोग यहां पर बहुत उदास है, गमगीन है, मुस्तरिब है और बेयार मददगार है, और वो ये समझने से कासिर है कि यह आफत और यह हकीकत उन पर कैसे मुसल्लत की गई, और वो ये भी नहीं समझ सकते कि डरावना मंजर कब खत्म होगा। सबसे बड़ी गलती जो इटली में की गई थी वो ये थी कि इस वायरस के पहले हमले के वक्त, इस वायरस के हमले से पहले के वक्त लोगों ने इसको संजीदगी से लिया ही नहीं था। इसलिए मोहतरम नाज़रीन किराम, इस वायरस को संजीदगी से लीजिए। एहतियाती तदाबीर जो मुमलकत सऊदी अरबिया ने इख्तियार किया है उसको आप लोग फॉलो कीजिए, बिल्कुल लाइट न लीजिए वरना इसका अंजाम बहुत भयानक होने वाला है। तो उन्होंने लिखा, सबसे बड़ी गलती इटली के लोगों ने जो की थी वो ये थी कि इस वायरस के पहले हमले के पहले के वक्त लोगों ने इसको संजीदगी से नहीं लिया, बल्कि अपनी मामूल की जिंदगी मसरूफ रहे। पार्क में जाना है, कॉर्निश जाना है, सड़कों पर घूमना है, क्लब में जाना है, हर जगह वो जाते रहे, उसको उन लोगों ने नॉर्मल ले लिया। और वो ये समझते रहे कि ये लुत्फंदोज होने का मौसम है, दोस्तों से मिलना जुलना और शादी वगैरह के इस्तेमाल में शामिल होने की वजह से सबने गलती की, और आप भी वही गलती कर रहे हैं। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप भी वही गलती कर रहे हैं। मैं आपसे हाथ जोड़कर फरियाद करता हूं और ये कहता हूं कि आप एहतियात करें और बहुत एहतियात करें। ये ना तो कोई हंसने की बात है और ना ही कोई मजाक की बात है। अपनी और अपने प्यारों की हिफाजत करें, अपनी और अपने बच्चों की हिफाजत करें, अपने वालदैन, दादा दादी, नाना नानी की हिफाजत करें। यह बीमारी उनके लिए बहुत खतरनाक है। यहां रोजाना 200 से लोग ज्यादा मर रहे हैं। इसकी वजह यह नहीं है कि इटली में दवाएं नहीं है, बल्कि आला किस्म की दवाएं मौजूद हैं, आला किस्म के डॉक्टर्स मौजूद हैं। उन मौतों की वजह यह है कि किसी के लिए कोई महफूज जगह नहीं है, कहीं भी कोई भी महफूज नहीं है। डॉक्टर हजरात ये तय करने की कोशिश में हैं कि वो किसको बचाएं और किसको मरने दें। हालात यहां तक पहुंच चुके हैं कि डॉक्टरों की टीम ये सोचने पर मजबूर हो चुकी है कि किसको बचाया जाए और किसको छोड़ा जाए। ये सब इसलिए हो रहा है कि लोगों ने इब्तिदा में हमाकत की, बेवकूफी की और अपने शब रोज को मामूल के मुताबिक गुजारते रहे, और बीमारी के नए माहौल के मुताबिक हिफाजती इकदाम उन लोगों ने किया ही नहीं। बराए मेहरबानी आप उन गलतियों से सीखें। हम एक छोटे से मुल्क में रहने वाले हैं और एक बहुत बड़े सानहे से गुजर रहे हैं। अब गौर से सुनो ये जो पॉइंट्स हैं, आप इसे गौर से सुने, और आप लोगों की जिम्मेदारी है कि मैं लाइव हूं फेसबुक पे, आप सारे लोग इसको जितना हो सके उसको शेयर करें अपने ग्रुपों में। जो नकात ने बयान किया है उस खत ने मैं आपके सामने बयान कर रहा हूं कि क्या क्या एहतियाती तदाबीर हमें अख्तियार करने चाहिए और क्या इटली वालों ने नहीं किया जिसकी वजह से उस दलदल में फंस गए। नंबर एक, हुजूम वाले जगहों में जाओ, जहां भीड़ भाड़ हो, क्राउड हो, वहां बिल्कुल ना जाए। नंबर दो, आवामी मकाम में मत खाओ पियो, रेस्टोरेंट, होटल, इनको छोड़ दीजिए, और इतने मुहद्दब और मुसक्कफ न बन जाइए कि आपको आपके आपके घर का खाना ना अच्छा लगे। किसी शायर ने कहा कि हुए इस कदर मुहज्जब कभी घर का मुंह ना देखा, हुए इस कदर मुहज्जब कभी घर का मुंह ना देखा, कटी उम्र होटलों में मरे अस्पताल जाकर। तो बराए मेहरबानी होटलों का पीछा आप छोड़ दें, आप अपने घर में खाना बनाएं, सही खाना बनाएं और वही खाएं पिए। नंबर तीन, ज्यादातर वक्त अपने घर के अंदर गुजारे, अपनी फैमिली के अंदर गुजारे, बाहर कतान ना जाए। नंबर चार, महकमे सेहत की हिदायात को गौर से सुने। यहाँ जो वजारत सेहत है वो हर पल पल पे रसाले भेज रही है, हमें और आपको आगाह कर रही है कि ऐ लोगों, आप खुद अपनी हिफाजत करो, अपने इर्द गिर्द के लोग जो है उनकी भी हिफाजत करो। लेकिन हमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये कहते फिर रहे हैं कि अरे इससे कुछ भी नहीं होता है, ये क्या है, सिर्फ डराने वाली बात है, ऐसा कुछ भी नहीं। तो महकमा सेहत की बात को गौर से सुनो और उन पर सख्ती से अमल करो और उनको मजाक मत समझो। ये कौन कह रहा है? ये इटली का वो शख्स कह रहा है जिसने लेटर लिखा हुआ है जो जिंदगी और मौत के बीच में
अब वो जी रहा है जिसकी जिंदगी शाहाना गुजर रही थी, आराम और आशाइश के सारे सामान वहां मौजूद थे। आज इटली के जो हालात हैं वो आपके सामने हैं। नंबर पांच, एक दूसरे से बात करते वक्त कम से कम 1 मीटर या 2 मीटर का फासला रखें, करीब मत आएं और एक दूसरे से गले न मिलें। गले मिलने के वक्त और भी आएंगे, मुसाफा करने के वक्त और भी आएंगे। अभी डॉक्टर नूर साहब आपको बताएंगे कि ये कैसे कैसे मुंतकिल होते हैं। जी शेख साहब, बहुत मेहरबानी आपकी। 1 मिनट आप मुकम्मल कर लो, मुकम्मल नहीं किया मैंने। एहतियाती तदाबीर अख्तियार करो, दूसरों की गलतियों से सबक हासिल करो। हम आपको मशवरा देते हैं कि विटामिन सी इस्तेमाल करके अपने जिस्म की कुव्वत मुदाफ़ियत एंड डिफेंस पावर को मजबूत करें। टिप्पी अमला के साथ ताउन इस बीमारी के खात्मे में मददगार साबित हो सकता है। इटली सारे का सारा कैद खाना और जेल बन चुका है, जिसका मतलब है 60 मिलियन लोग जेल में जिंदगी गुजार रहे हैं। ये सब कुछ रोका जा सकता था। आखिर में उन्होंने लिखा है कि ये सब कुछ रोका जा सकता था अगर लोग हिमाकत ना करते और इब्तदाही में अहकाम पर अमल करते। अब मेरी बात खत्म हुई, मैं सबसे पहले डॉक्टर नूर साहब के पास जाऊंगा और उनसे एक सवाल पूछूंगा जो बहुत अहम है, जिसके बारे में सारे लोगों को जानना जरूरी है। कि डॉक्टर साहब आप ये बताएं कि ये कोरोना वायरस क्या है और ये COVID-19 क्या है जो हम लोग आजकल सुन रहे हैं। कोरोना और कोविड दोनों में कोई फर्क है या दोनों एक चीज है? बहुत शुक्रिया। ये सबसे पहले तो हमें समझना ये चाहिए कि ये वायरस क्या है। जी, वायरस एक छोटा सा जानदार है जो स्प्रेड करता है इन्फेक्शन। अब ये बहुत सारे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसको हम कहते हैं, कुछ को हम कहते हैं बैक्टीरिया होते हैं, कुछ फंगाइज होते हैं, कुछ प्लाज्मोडियम होते हैं और कुछ वायरस होते हैं। ये बैक्टीरिया थोड़ा इससे ज्यादा साइज में होता है, वो ये बहुत बारीक सा होता है, इसको खुली आंख से आप नहीं देख सकते। दूसरे ऑर्गेनिज्म को जैसे बैक्टीरिया होता है उसको माइक्रोस्कोप से देखते हैं, लेकिन ये आम माइक्रोस्कोप में भी वायरस नजर नहीं आता। तो इसको हम हाईली जो होता है जिसको हम कहते हैं हाई पावर माइक्रोस्कोप में इसको देखा जा सकता है। अब ये वायरस कोरोना वायरस तो पहले भी था, इसकी बहुत सारी किस्में थी और जब ये नया आया तो इसको हम कहते हैं कोरोना वायरस डिजीज, को फॉर कोरोना, वी फॉर वायरस और डी फॉर डिजीज। कोविड जो है 2019 में आया, उसी को हम कह रहे हैं इसको COVID-19, इसका मेडिकल टर्मिनोलॉजी में नाम है। अच्छा, इससे होता क्या है कि जब ये इन्फेक्शन पहले सबसे पहले जो है एनिमल से इन्फेक्शन स्प्रेड हुआ, अभी तक ये एग्जैक्टली नहीं कहा जा सकता कि कहाँ से आया, लेकिन ये कहते हैं कि एनिमल मार्केट से स्प्रेड हुआ और फिर ह्यूमन में ट्रांसफर हुआ और फिर अभी ह्यूमन टू ह्यूमन स्प्रेड हो रहा है। इसका सिंपल एग्जाम्पल आप इस तरह से ले लें कि जैसे हम कहते हैं कि इसको जुकाम हो गया है, भाई मैंने उसे तो हाथ मिलाया था तो मुझे जुकाम हो गया, या एक बंदा वहाँ जुकाम से बैठा हुआ था तो उसको फ्लू था तो मैं भी वहाँ कमरे में था तो मुझे भी लग गया। तो ये इसी तरह ये फैलता है, क्योंकि आप अगर के लोग सर्किट में रहेंगे, साथ रहेंगे, एक जगह पर रहेंगे, एक शख्स से दूसरे शख्स में ये मुंतकिल होता रहेगा। हाथ मिलाने से हो सकता है, जैसे हम बातचीत करते हैं तो हमारे मुंह से हवा खारिज होती है, मुंह में अंदर पानी होता है, कभी कभी उसके माइक्रो ड्रॉपलेट्स भी निकलती है बात करते वक्त। तो ये तकरीबन 3 फुट के अंदर कहते हैं कि आप किसी बंदे से कहें तो 3 फुट मतलब कि 1 मीटर या 2 मीटर का डिस्टेंस करके कि आपको वो इन्फेक्शन क्रॉस ना हो। रही बात के एक बंदा इस जगह पे रह रहा है तो वो छींक भी करता होगा, वो मुंह पे भी हाथ लगाता होगा, तो वो अगर हाथ किसी टेबल पे लगा दे तो वही वायरस उस टेबल पे ट्रांसमिट हो जाएगा और ये तकरीबन 4 से 8 घंटे तक वहाँ पर मेटल पे या लकड़ी पे या कलर पे वो जिंदा रह सकता है, उसके बाद वो डाई हो सकता है। तो इससे पहले अगर किसी और ने वहाँ पर कोई चीज़ रखी और वहाँ पर वो स्टिक हो गया या किसी ने हाथ रखा तो उस हाथ लगाने से और वो ट्रांसफर उसकी तरफ हो गया, फिर ये वहाँ से ग्रो करता करता। अच्छा, ह्यूमन के अंदर अगर आप ये कहें कि किस तरह हो जाता है तो ये हमारी आंखों के जरिए जा सकता है, हमारे नाक के जरिए जा सकता है और हमारे मुंह के जरिए जा सकता है। जैसे आपने अगर किसी हाथ मिलाया और वो ही हाथ उठा कि आपने अपने चेहरे पर लगाया है आपकी नली या आपने नाक साफ किया या मुँह में हाथ डाला तो ये वायरस ट्रांसमिट हो जाएगा और फिर मुँह में उसको सीक्रेशन मिल जाएगी, नाक में उनको सीक्रेशन मिल जाएगी जिसमें वो ग्रो करता है। तो इस हिसाब से अगर इसको कहें कि ये COVID-19 तो कोरोना वायरस 2019 का है और इसका इम्पेक्ट जो है दूसरे वायरस से ज़्यादा है, क्योंकि हम दूसरे वायरस को जानते हैं कि वो किस तरह से डैमेज करते हैं और हम लोगों को उससे किस तरह प्रोटेक्ट करें।
पॉलिटिकल साइंस में अभी तक कुछ चीज़ों पे पहुंच गए थे, लेकिन ये नया वायरस है इसको रिकग्नाइज करने में टाइम लग रहा है, इसकी एक्टिविटी को समझने में टाइम लग रहा है, किस तरह डैमेज कर रहा है और फिर हम इसको रोकें तो किस तरह रोकें। फिलहाल हम इत्यादि तदाबीर कर सकते हैं और इसकी रही ट्रीटमेंट कि अगर इसको वायरस आ जाए तो इसको किस तरह रोका जाए कि फर्दर डैमेज ना करे, इसलिए ट्रीटमेंट का पहला पहलू है। दूसरा ये कि अगर उस वायरस ने अंदर जाके आए डैमेज कर दिया तो उस डैमेज को पार्टी के डैमेज को वापस कैसे किया जाए, तो अभी इस पर तकलीफ हो रही है। अभी तक कोई ऐसी दवाई मार्केट में नहीं आई है जिससे हम समझ सकें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। लेकिन चलते चलते आप ये बता दें कि जैसे मैंने बात की थी कि वजारत सेहत, वजारत सेहत से जो है मतलब बहुत जंगी पैमाने पर काम हो रहा है, वो तो हम लोग खाली मैसेज के जरिए से जानते देख पाते हैं या ट्विटर पे उनके जो रिसाले आते हैं उसको हम देख लेते हैं। लेकिन चूंकि आप उनके साथ काम कर रहे हैं तो आप बहुत बेहतर बता सकते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ जो है किस कितने बड़े पैमाने पर काम कर रही है और वो लोगों से क्या जो है तवक्को रखते हैं कि लोग किस तरह से एहतियात करें। उसने अपने मेडिकल टीम डेवलप कर दी है, अपने हॉस्पिटल्स में बेड एलोकेट कर दिए गए हैं, हत्ता कि एयरपोर्ट पे वहाँ प्रिकॉशनरी चीज़ें ले रहे हैं, मार्केट में जाए तो वहाँ पे उन्हें जो है हैंड वॉशिंग का सिस्टम रखा हुआ है, प्रोटेक्ट करने के लिए लोगों को एजुकेट कर रहे हैं कि अपने आप को किस तरह से प्रोटेक्ट किया जाए। तो सबसे पहले ये है कि अपने उन्हें एडवाइस किया, जैसे हम हॉस्पिटल में तो हमें हर जगह पर हैंड वॉश करने की फैसिलिटी तो दी हुई है, अल्कोहल वाला जो सॉल्यूशन है वो जिस सॉल्यूशन में मोर देन 60% अल्कोहल हो वो प्रोवाइड किया गया हर जगह पे। तो बार बार अपने हाथों को अपना साफ करें और हर किसी को कहा गया है हॉस्पिटल में किसी को वेस्टर्न फॉलो नहीं कर रहे हैं, सिर्फ वही मरीज वहाँ ही है और बाहर वाला कोई बंदा अंदर नहीं आए, मना किया गया है। रही बात के जो होटल्स थे उन्हें होटल जो हॉस्पिटल में कैंटीन थी उनको मजबूत कर दिया है, वहाँ पर किसी की एंट्री नहीं है, वहाँ पे एक टेबल पे एक बंदा बैठ सकता है, वो भी डॉक्टरों के लिए अलोइंग सपोर्ट के लिए नहीं है। और उसके अलावा लोगों को अवेयरनेस दे रहे हैं, मैसेज भेज रहे हैं टेलीविजन पे रेडियो पे कि पैगाम दिया जा रहा है कि आप इस वायरस से प्रोटेक्ट कैसे हो। अभी जो मेन मसला है वो प्रोटेक्ट होना है जी। अब उन्होंने सोचा कि अगर ये लोग बाहर से आ रहे हैं तो इन्फेक्शन कैरी करके आ रहे हैं, क्योंकि इसका इन्फेक्शन एक दिन में ज़ाहिर नहीं होता, ये तकरीबन 2 हफ्ते का टाइम लेता है, कुछ लोगों को पहले सिम्टम्स आते हैं कुछ लोगों को बाद में आते हैं। एक बंदा अगर बाहर से प्रेरित करके आ रहा है तो उसका पता नहीं चलता कि आज इन्फेक्शन स्टेज में है, इन्फेक्शन तो वो जाहिर है उसके अलामत जाहिर नहीं होती। तो सऊदी गवर्नमेंट ने इंटरनेशनल फ्लाइट को कंट्रोल कर दिया है, अभी तो आज उन्हें डोमेस्टिक फ्लाइट आप नहीं जा सकते। मेरे ख्याल से आज तो ये भी पैगाम आया है कि रेलवे स्टेशन सब बंद हो गए, टैक्सियां बंद हो गई, लोगों का आना जाना बंद हो गया, इंटरनल और एक्सटर्नल सारी फ्लाइटें बंद हैं जी। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। उसके अलावा इतने जो है बार बार शादी हमारे जहाँ ज्यादातर लोगों का आना जाना होता था उसको बार बार तकरीबन 1 मीटर से पहले क्लोज रहता था बंदे के, अगर उसने इन्फेक्शन पकड़ लिया तो 10 बंदों में स्प्रेड कर सकता। हमने लास्ट वीक से मेरा ख्याल है उसको भी बंद कर दिया, आज एक हफ्ता हो गया जी। होटल्स को उन्होंने बंद कर दिया इस सेंस में कि वहाँ बैठ के कोई खाना नहीं खा सकता, लेकिन वहाँ पे आकर आप खाना दे दें और लेके चले जाए, लेकिन ये आगे चल के शायद ये सिलसिला बंद हो जाए, फिर लोगों को कहे के घरों में बनाएं और अपना सामान वगैरह वो जो है वो ले लें। लेकिन एक अच्छी बात जो सऊदी अरब आपको नजर आएगी, जो आपको यूरोपियन कंट्रीज में और जो अमेरिकन कंट्रीज में आप देख रहे हैं कि लोग खाने की चीज़ों पर लड़ रहे हैं, उनके स्टोर्स में चीज़ें खत्म हो गई, एक एक बंदा 20-20 चीज़ें उठा रहा है और दूसरे को नहीं दे रहा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी अरब में आप किसी भी डिपार्टमेंटल स्टोर पर जाएँ तो आपको वाफर मिकदार में चीज़ें अवेलेबल हैं, आप ले लें जितनी चाहें, लेकिन दूसरे दिन वो रिप्लेस कर दी जाती हैं और पता नहीं चलता कि यहाँ पर किसी चीज़ की कमी है। मैंने बहुत अच्छा स्टार्ट किया और फूड का फूड मार्केट का लोगों के मेडिसिन का भी मसला नहीं है, हॉस्पिटल्स के रेडी हैं, डॉक्टर के बहुत अच्छी तरह काम कर रहे हैं, जो कोरोना वायरस के पेशेंट हैं उनको ट्रीट कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि हॉस्पिटल खाली छोड़ के चले गए जी। बिल्कुल काम बहुत अच्छा हो रहा है और लोगों को मेन चीज है कि अवेयरनेस देना, वो यहाँ पे अभी भी हम देखते हैं जब बाहर निकलते हैं तो लोगों ने अभी तक इसको सीरियस नहीं आपका सीरियस नहीं दिया, क्योंकि आज इसमें मसला क्या है, मसला ये नहीं कि इन्फेक्शन लोगों का, अब इस इन्फेक्शन किसी को होता है तो बिल्कुल जो है सांस की नाली में टूट जाता है और लंग्स पे इन्फेक्ट करता है, अगर लंग्स काम नहीं करेंगे फेफड़े काम नहीं करेंगे, क्योंकि इनका काम होता है ऑक्सीजन
वाले जिनके ऑपरेशन होते थे, जो बंदा रेस्पिरेटरी में जाता था उनको लगाते थे। अब ये कोशिश की जा रही है कि अगर लोग इन्फेक्शन से स्प्रेड ना हो बच जाए तो हम इस लेवल तक नहीं पहुँचेंगे। इटली में ये हुआ है कि वहाँ पे एक दिन में तकरीबन 450 लोग जो थे, दो दिनों में 500 लोगों की डेथ हो रही है। इसलिए हो रही है कि वहाँ पे मशीनें नहीं है जो उनको सांस को आर्टिफिशियल चला सके। आपको जितनी मशीनें वो लगा दी, जो नहीं है तो नहीं हो सकता। इसलिए कोशिश की जा रही है कि हम इस लेवल तक इन्फेक्शन स्प्रेड ना हो, क्या प्रॉब्लम हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मैं मुंतकिल होगा डॉक्टर वसीम मोहम्मदी मदनी साहब के पास, जो हाल में मौजूद हैं और मुश्ताक हाल में अपने तदरीसी फराइज अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर साहब, ये जो कोरोना वायरस है ख़तरनाक और इसने लोगों के अंदर खौफ व हराज फैला रखा है, तो मैं समझता हूँ कि आप इसके ताल्लुक से हमारे नाज़रीन को बताएं कि वजह क्या है। इससे पहले बहुत सारी बीमारियाँ आई और चली गई, इतना ज़्यादा खौफ व हराज नहीं था। मेरे ख्याल से शायद कोई ऐसा बच्चा हो जो कोरोना के बारे में ना जानता, तो आखिर ये खौफ और आस क्यों? जज़ाकअल्लाह खैर डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुख्तसर से वक्त में हमारे नाज़रीन को बहुत अहम बातें बतलाई हैं। अब मैं मुंतकिल होना चाहूँगा मसूदुद्दीन कफातुल्लाह साहब के पास, और यकीन इसमें कोई शक नहीं है कि ये बीमारियाँ, ये मुसीबतें, ये परेशानियाँ जो आती हैं और आकर के हमको घेर लेती हैं, जहाँ ये आप सफाई वगैरह का उसमें दखल है या इसी तरीके से लोग खिलाफ फितरत काम कर बैठते हैं, तब वो जो है बीमारी फैल जाती है। जैसे कि ये कहा जाता कि चाइना से ये फैली, इसलिए फैली कि वहाँ के लोगों ने उन जानवरों को खाना शुरू कर दिया जो हराम है, मतलब फितरी तौर पे, या उनको इस तरीके से खाना शुरू कर दिया कि जिंदा जिंदा ही खाना शुरू कर दिया। तो कहीं ना कहीं इसमें ये भी है कि ये जो दुनिया के अंदर मुसीबतें, परेशानियाँ और आफतें आती हैं, ये हमारे अपने हाथों की कमाई भी होती है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, कि तुम्हारे ऊपर जो मुसीबतें और परेशानियां आती हैं तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है। तो कहीं ना कहीं इसके अंदर इस बात को इस एंगल से भी देखना चाहिए कि ऐसा है कि आज अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया था, और कुरान मजीद में साफ साफ है कि वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिन और इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। आज अगर आप सरसरी निगाह डालें और हर कोई अपने इर्द गिर्द देखे तो लोग सब कुछ करते हैं, अल्लाह ताला की इबादत ही नहीं करते। यानी जिस मकसद के लिए हमें पैदा किया गया, आज इंसान अपने खिलकत के मकसद को भूल चुका है। क्यों अल्लाह तबारक व तआला ने उसको पैदा किया था और आज वो कहाँ और किस कगार पर खड़ा है? तो शेख मसीउद्दीन किफायतुल्लाह साहब, अगर ये बीमारी अल्लाह तबारक व तआला की मुसीबत और नाफरमानी से है तो फिर उसका हल क्या होगा, वो हमारे नाज़रीन के सामने आप पेश करें।
ताकि इस फलूर को भी लोग इख्तियार करें और इस मुसीबत से छुटकारा पाए। आपने जो असबाब जिक्र किए हैं, यकीनन इसमें कोई शक नहीं है कि लोगों की बदइख्तियारियां और अल्लाह की नाफरमानियां और जो शरीयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों के लिए नाजायज और हराम करार दिए हैं, लोग उसका इंतकाब करते हैं। और एक बात हमें नाज़रीन को और सामिन को मालूम होना चाहिए कि कायनात के अंदर कोई भी चीज़ अल्लाह की मशीयत और चाहत के बगैर नहीं हो सकती है। अल्लाह ताला ने इसका ऐलान फरमाया है कि मा असाब मिन मुसीबतिन फिल अर्ज़ वला फी अन्फुसिकुम इल्ला फी किताबिन मिन क़ब्ल अन नबरअहा, कि दुनिया में या इंसान के ऊपर कोई भी बला, कोई भी बीमारी, कोई भी मुसीबत या आफत आती है, ये लौह महफूज के अल्लाह ने लिख लिया है और इंसान और दुनिया और कायनात की खिलकत और तख्लीक से पहले ही, चाहे इंसान इसे समझ पाए या ना समझ पाए, अलबत्ता अल्लाह के लिए बहुत आसान चीज़ है। तो ये अल्लाह की हिकमत और मसलहत है कि आज जो वबा और बीमारी फैली हुई है, अल्लाह ताला हकीम है, बेहतर जानता है कि वो क्या करना चाहता है। जाहिर सी बात है कि अल्लाह खैर और शर में तमीज़ करवाना चाहता है अपने उन बंदों को जो गुनाहों की वजह गुनाहों में फंसे हुए हैं, गुनाहों के दलदल में फंसे हुए हैं, उन्हें अल्लाह ताला तौबा का मौका देना चाहता है। जैसा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि समंदर में और खुशकी में जो भी बला और आफत और मुसीबत आती है वो इंसान के अपने आमाल और उनके अखलाकी का नतीजा है, ताकि अल्लाह ताला उनके बाद सजा दे दे ताकि वो लोग अल्लाह की तरफ पलट आए। तो गोया कि अल्लाह ताला हमें पलटने का मौका देना चाहता है। हमसे जो सवाल शिफ्ट किया है कि इसका हल क्या है, शरई एतबार से हमें क्या करना चाहिए, देखिए एहतियाती तदाबीर जिस तरीके से डॉक्टर हजरात बताते हैं, ऐसे ही हमारी शरीयत में भी हमें एहतियाती तदाबीर और शरई अफकार कि हम उनका अहतमाम करें और अपने आप को अल्लाह की हिफाजत में दे दें। उन्हीं में से मेरे भाइयों, अल्लाह के दीन पर अमल करना है और इन दीन के अहकाम में से नमाजों की अहमियत सबसे ज़्यादा होती है और ख़ास तौर से फजर की अहमियत की। जैसा कि अल्लाह के नबी की मशहूर हदीस है कि जो इंसान फजर की नमाज जमात के साथ अदा कर लेता है वो अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है। ऐसे ही मेरे भाइयों, हमें घर से निकलते वक्त ख़ास तौर से इस दुआ का, जिसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है कि हम अगर घर से निकलते वक्त ये दुआ पढ़ लें तो अल्लाह की हिफाजत में आ जाते हैं, हमें हिदायत पर हम गामजन रहेंगे, कोई परेशानी हमको नहीं आएगी। इस दुआ का ख़ास अहतमाम हमेशा करें और खसूसी तौर से इन अयाम में हमें ज़्यादा अहतमाम करना चाहिए। ऐसे ही तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस अबू दाऊद की कि अगर इंसान सुबह शाम तीन बार इस दुआ को पढ़ता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला यदुर्रु मअस्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस्समा वहुव समीउल अलीम, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि उसको कोई चीज़ तक नुकसान नहीं पहुँचाएगी। और एक रिवायत में है कि कोई भी नागहानी बला मुसीबत परेशानी बीमारी उसको दर्द और नुकसान नहीं पहुँचा सकती। और इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी हमें तालीम दी है, हमारी रहनुमाई की है कि आप जहाँ भी जाएं, आप ड्यूटी पे जा रहे हैं, आप अपने घर पे पहुँच गए हैं या सफर पे हैं, कहीं पर भी जाएं, इस दुआ का इहतमाम करें। औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तम्मात मिन शर्रि मा खलक, ये दुआ पढ़ने के बाद अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जब तक आप उस इलाके में उस जगह पर रहेंगे तब तक जब तक वहाँ से हट ना जाए आपको कोई चीज़ तकलीफ और नुकसान नहीं पहुँचा सकती है। ऐसे ही अब्दुल्लाह इब्न खुबैब रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की मशहूर हदीस है कि वो एक रात बारिश और ठंडी और अंधेरी वाली रात में अल्लाह के नबी को तलाश करते हुए निकले कि अल्लाह के नबी के पीछे नमाज पढ़ लें। अल्लाह के नबी को पाए तो नमाज पढ़ चुके थे, अल्लाह के नबी ने कहा पढ़ो, कहो एक बार कहा तो सहाबी कहते हैं कि मैं क्या कहूँ, अल्लाह के नबी ने कहा सुबह शाम तीन बार قل اعوذ برب الفلق قل الله احد قل اعوذ برب الناس پڑھ لیا کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو کسی بھی چیز سے نقصان نہیں پہنچنے دے گا, یعنی آپ کو کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی۔ تو ہمیں ان شرعی اذکار کا, ان تحسنات کا اور ان دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ ہم اللہ کی حفاظت میں رہیں اور یقیناً اللہ کی ہی مشیت چیز کو لائق ہوتی ہے۔ تو اگر ہم ان چیزوں کا اہتمام کریں گے اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور حفاظت دے گا اور ہماری حفاظت فرمائے گا۔ جزاک اللہ خیر شیخ مسعود الدین صاحب۔ ہمارے چوتھے مہمان میں شیخ پرویز عالم الطاف مدنی حفظ اللہ ہیں۔ شیخ ایک مختصر سا سوال آپ سے یہ ہے کہ دیکھیں آج کل کورونا نے مکمل طور سے
चपेट में ले लिया, आप ये कह सकते हैं, मतलब ये कह सकते हैं कि दुनिया शटडाउन हो रही है, क्लोज डाउन होने के कगार पे है, मतलब ख़त्म, बंद कर दीजिए। चारों तरफ से यही खबरें आ रही हैं, चाहे वो हिंदुस्तान हो या पाकिस्तान हो या इटाली हो, या आप यूरोप कंट्रियों को देखें, वहाँ के भी हालात बुरे, आगे चल उनकी खबरें नहीं आ रही हैं, या गल्फ को आप देख लें, जिस तरीके से रोका गया है, मतलब चारों तरफ से आप ये कह लीजिए कि क्लोज कर दिया गया है, ना कोई आ सकता है ना जा सकता है। तो ये एक तरह से कैद है, और इस कैद, जब इंसान कैद हो चुका है, लोग अपने अपने घरों में कैद हैं, तो आप लोगों को क्या नसीहत करना चाहेंगे कि चूंकि वक्त आपके पास बहुत ज़्यादा है, अब आप ये नहीं कह सकते कि आपके पास वक्त नहीं है। कई दफ़ा पहले लोगों से कहा जाता है कि यार बच्चों की तरफ अरे शेख साहब वक्त ही नहीं मिलता है, कहाँ यार, सुबह जाओ शाम को आओ, सुबह जाओ तो बच्चे सो रहे हैं, शाम को आओ तो बच्चे सो रहे हैं, बच्चों से मुलाकात ही होती है संडे संडे। बहुत सारे हमारे इख्वान हैं माशाल्लाह हिंदुस्तान से भी जुड़े हुए हैं, और हमारे बहुत ही महबूब और अजीज है शेख अब्दुल नूर नमली साहब भी माशाल्लाह मुद्रा से जुड़ चुके हैं, और बहुत सारे लोग कॉलेज से भी हैं, और बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं। तो ये एक वक्त का रोना होता है कि अब वक्त नहीं है, बच्चों को हम टाइम नहीं दे पाएंगे। अब जब हमारे पास वक्त ही वक्त, तो ऐसे वक्त में आप लोगों को क्या नसीहत करेंगे कि वक्त को कैसे इस्तेमाल करें? जी शेख परवेज साहब। जी जी आ रही है, बोलिए। ये मुसीबतें और ये परेशानियां आती हैं, इसके अंदर अल्लाह तआला की हिकमत को
यहाँ पर लोगों को चाहिए कि ऐसे वक्त में अपने रब की तरफ रुजू हुए, अपने रब से खालिस तौबा करें और अपने रब से रोएं और गिड़गिड़ाएं, ज्यादा से ज्यादा इस्तिगफार करें, ज्यादा से ज्यादा जिक्र और अज़कार में अपनी औकात को मशगूल रखें, लहू लहिब और खेल तमाशों से दूर रहें। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरी आयत के अंदर बयान फरमाया, वमा अरसलना फी क़रयतिन मिन नबिय्यिन इल्ला अख़ज़ना अहलहा बिल बअसा वल ज़र्रा लअल्लहुम यज़र्रऊन। आप देखें इस आयत के अंदर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि उससे पहले कौमों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब नबी भेजा और उन लोगों ने उनका इंकार कर दिया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन और इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें आफतों और मुसीबतों से दोचार के उससे पकड़ लिया। क्यों? वजह क्या है? लअल्लहुम यतज़र्रऊन, ताकि लोग अपने रब से रोए, अपने रब से गिड़गिड़ाए, ताकि इंसान अपनी बेबसी और अपनी मुश्तागी को समझे कि आज इंसान के पास कितनी दौलत है। आज दुनिया टेक्नोलॉजी के अंदर और मेडिकल के अंदर, साइंस के अंदर किस कदर इंसान तरक्की है, लेकिन आज अल्लाह रब्बुल आलमीन छोटे से वायरस जो कोरोना वायरस के नाम से जाना जाता है, जो इतना छोटा है कि इंसान उसको अपनी आँख से नहीं देख सकता, सिर्फ आँख से नहीं देख सकता, उसके लिए मशीनों का इस्तेमाल करना, टेलीस्कोप का इस्तेमाल करना, इसके जरिए इसे इंसान देख सकता है। आज इसकी वजह से लोग कितना हैरान और परेशान है कि आम लोग रक्त बंद है और इसी तरीके से इधर उधर आना जाना बंद है, तजारत के कारोबार ठप पड़ गए हैं। ऐसे वक्त में इंसान को चाहिए कि अपनी ताकत देखे और अल्लाह का कुरान भी बता क्या, इसीलिए आप देखें और याद में जब ये कहा कि हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है, तो हम महाद मस्तकहु फिल अर्ध वकाल मन अशद मिन्ना कुव्वा, उन्होंने कहा कि हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा अवलम यरौ अन्न अल्लाह अल्लज़ी खलक़हुम हुवा अशद मिन्हुम कुव्वा, क्या ये नहीं जानते कि जिन्हें उन्होंने पैदा किया वो ज्यादा ताकतवर है। यहाँ मेरे भाइयों हमें चाहिए कि ऐसे हालात में हम अपने रब की तरफ रुजू करें और अपने गुनाहों की माफी मांगे और तौबा करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम से इस मुसीबत को दूर करे और हमें अपने हितों का मान लें। जज़ाकअल्लाह खैर शेख, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने एक अहम गोशे की तरफ हमारी तवज्जो, हमारे नाज़रीन की तवज्जो मरकूज़ कराई है। मैं आप लोगों को बताता चलूं कि डॉक्टर नूर साहब हमारे पास 9 बजे तक आए थे, लेकिन अगर आप वक्त दे सकें, क्योंकि हमारे नाज़रीन कह रहे हैं कि बहुत अहम प्रोग्राम है और अगर इसको थोड़ा सा और कंटिन्यू किया जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा, तो अगर आपकी इजाज़त हो तो हमारे एक व्यूअर हैं जो इंडिया में हैं, मुंबई से हैं, अब्दुल नूर साहब, मैं उनसे पूछ सकूँ कि वहाँ के क्या हालात हैं मुमरा के या मुंबई में उनका आना जाना होता है। अभी मेरी बात उनके यहाँ ऑनलाइन आने से पहले मेरी बात उनसे हुई है, तो उन्होंने कहा अभिषेक मैं थोड़ा सा ट्रेन में हूँ, तो मैं उनसे ये पूछ सकूं कि हमारे हिंदुस्तान के क्या हालात हैं, तो वो कुछ बता सकेंगे, क्योंकि वहाँ वो फील्ड में है, वहाँ आके के हाल बता सकेंगे। क्योंकि जिस तरह से ट्विटर पर खबरें पढ़ी गई हैं कि महाराष्ट्र को भी तकरीबन बंद किया जाएगा, शायद कल से बंद कर दिया जाए, तो वो मैं अब्दुल नूर साहब से पूछना चाहूँगा, अगर आपकी इजाज़त हो तो डॉक्टर साहब अगर मेरे पास अगर आधा घंटा और रह सकें आप। जजाकअल्लाह, मैं माइक खोलना चाहता हूँ अपने बहुत ही बिरादरन और बड़े भाई हमारे हैं वो अब्दुल नूर नंदी साहब, मैं उनका माइक खोलूंगा और ये आपसे पूछूंगा कि आप ये बताएं कि वहाँ के हालात क्या हैं, क्योंकि आप वहाँ रहते हैं और माशाल्लाह आप एक मुतहर्रिक आदमी हैं, वहाँ पे दिखते रहते हैं सारे जगहों पर, हम लोग आपको देखते हैं फेसबुक के जरिए से या किसी और जरिए से, तो आप मुझे बतलाएँ कि वहाँ के क्या हालात हैं। उसमें से एक मौत जो है मुंबई से भी हुई, ये
दुबई से आए हुए थे और उम्र कोई 60 साल 65 साल थी उनकी, उनका जो है उनकी मौत जो है कल हुई परसों में। तो एहतियाती तदाबीर यहाँ तो किए जा रहे हैं और बड़े जंगी पैमाने पे लोगों ने सफर वगैरह भी काफ़ी कम किया है, लोकल में भीड़ भाड़ बहुत कम है, बसों में भी रश बहुत कम है, लोग बकदरे जरूरत निकल रहे हैं। और जो अपील है गवर्नमेंट की यहाँ महाराष्ट्र के, उसका पूरा काम भी कर रहे हैं माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह खैर कि आपने हिंदुस्तान का हालात से हमें वाकिफ कराया, जज़ाकअल्लाह खैर अब्दुल साहब। अब मैं मुंतजर होता हूँ अपने मोहतरम मेहमान जनाब डॉक्टर नूर अहमद जतोई साहब से। डॉक्टर साहब देखेंगे हालात तो ऐसे हैं कि भी बढ़ रहे हैं, किसी को हो जाए तो, अगर किसी को कोरोना हो जाए तो वो कौन सी निशानियाँ हैं जो जाहिर होंगी जिसको देख करके पहचाना जा सके कि ये शख्स इफेक्टिव हो चुका है, मतलब इसके ऊपर कोरोना असर कर रहा है, ताकि ऐसे शख्स को बजाय इसके कि वो बेचारा तिब्बी सहूलियत ना ले सके, जब कोई भी शख्स उसे देखे तो उसे समझ आ जाए कि यार इसके साथ ऐसा मसला हो रहा है, और बजाय उसके कि वो छुपा कर रखें उसे डॉक्टरों की टीम के पास पहुंचाया जाए, हॉस्पिटल पहुंचाया जा सके, ताकि उनकी ज़िंदगी भी बच सके और दूसरे लोग जो उससे अफेक्ट हो सकते हैं वो भी उससे बच सके। वो कैसे खांसी डॉक्टर साहब, वो जो सूखी खांसी होती है गले को पकड़ के आती है मेरे ख्याल से, उसके बारे में बताते हैं कि वो ज्यादा मतलब ये दाल है कि हाँ ठीक है इसको शायद है। जी बिल्कुल, ड्राई काफी होती है, ड्राई खांसी होती है और कुछ खांसी होती है उसमें बलगम नहीं होता, तो ये उनकी पहली निशानी है। लेकिन अगर किसी बंदे को खांसी है किसी किस्म की भी तो वो जाके अपना चेकअप जरूर करा, हो सके कि उस बंदे को ये इन्फेक्शन हुआ हो या दूसरा इन्फेक्शन जिससे उसको बलगम भी पैदा हो रहा हो, तो ये भी हो सकता है खांसी इसकी इनिशियल साइन है। और दूसरा ये है कि अगर उस बंदे को बुखार हो रहा हो, उस बुखार में बुखार बहुत तेज होता है तो वो शिवरिंग के साथ बुखार हो सकता है, लेकिन इस अगर उस बुखार के साथ जिसम में टूट फूट और दर्द होना शुरू हो जाए तो ये इनके सिम्टम्स बहुत स्ट्रॉन्ग सिम्टम्स हैं, देखा ही जाना चाहिए कि अगर इतना दूर से उसको तो उसके टेम्परेचर का पता नहीं चलेगा कि उसको टेम्परेचर या नहीं है, लेकिन कम से कम ये तो पता चलेगा कि इससे बंदे को खांसी हो रही है। तो हमें एहतियात तदाबीर ये करनी चाहिए कि जो हम मास्क यूज करते हैं, आम आदमी को जरूरी नहीं है कि वो मास्क यूज करे, लेकिन उस आदमी के लिए मास्क का होना जरूरी है जिसको खांसी है। ये खांसी जरूरी नहीं है कि वायरस से हो रही हो, ये खांसी बैक्टीरिया से हो रही हो या किसी और चीज से, लेकिन अभी ये मौसम चल रहा है इस वायरस का तो हम सस्पेक्ट करेंगे कि 90% के भाई हो सकता है कि इसको ये वायरस है, तो ऐसे लोगों को मास्क लेके चलना चाहिए क्योंकि कम से कम स्प्रेड ना करें, ये उसका इन्फेक्शन दूसरे तक ना पहुंचे। तो जो मास्क की उत्पादन से उन लोगों के लिए ज्यादा है, अगर आप किसी भीड़ में जाते हैं या आप मार्केट में जा रहे हो जहाँ लोग जाते हैं तो आप मास्क यूज करो, लेकिन आपको वैसे मास्क यूज करने की जरूरत नहीं है, लेकिन कोशिश करो आप चीजों को हाथ नहीं लगाओ, तो ये आपको कैन करते हैं अपने हाथों से बालों से टच करने से। अच्छा रही बात ये कि यहाँ पे देखें कि आपको मस्जिद भी बंद कर दी है, वहाँ पे नमाज भी हम लोग नहीं कर रही, उसका मेन रीज़न जो मैं बताऊँ कि हम जो नमाज पढ़ते हैं सिर्फ में कहते हैं कि अपना शोल्डर दूसरे के शोल्डर से मिला के नमाज पढ़ो, तो ये बहुत क्लोज स्पेस है जिसमें इन्फेक्शन पड़ने के चांसेस ज़्यादा है। अगर किसी बंदे को इन्फेक्शन है, वो खांस रहा है, वो जब नीचे सड़के में जाएगा जिस कार्पेट को खांसेगा तो अपने वायरस से वहां छोड़ेगा, अब जब दूसरा बंदा वहां तक इस्तेमाल करेगा क्योंकि ये वायरस 4 से 8 घंटे तक उसका पेट में पड़े रहेंगे, तो ये इन्फेक्शन करने के बहुत ज्यादा चांस हैं। तो आप कोशिश करें कि उन चीजों से अवॉइड करें, इसीलिए कहा गया कि आप ये नमाजें करके घर में पढ़ें और इसका आपको यकीनन वही सवाब मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने चूंकि जो बात मस्जिद की है और जब मस्जिदें बंद की गई तो लोगों में छेमी गूंजना शुरू हो गई,
शायद वो लोग इस बात को नहीं जानते हैं और उसके जो मज़र असरात लोगों के ऊपर मुरतब होने वाले हैं या उन नमाजियों के ऊपर जो उनकी उनके जगहों पर सजदा करेंगे जैसा कि अभी आपने इरशाद फरमाया, तो ये असल में मसला ऐसा होता है कि वो लोग नहीं जान पाते। और ये मैं बड़े उससे कह दूँ कि भाई देखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी ये किया गया है, और वो ऐसा था कि बारिश हुई थी तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और के मौज़िन ने कहा चूँकि बारिश हमको परेशानी ना हो, कोई गिर ना पड़े, कोई टूट फूट ना जाए। और यहाँ तो मसला ऐसा है कि जान जाने का मसला है, मतलब यहाँ तो ऐसा है कि बस्ती बस्ती ख़त्म हो सकती है। तो वो लोग मैंने समझता हूँ कैसे ये क्या कौन से महसूस लेकर के आते हैं और कैसे आकर के टेलीविज़न पे या सोशल मीडिया पे आकर के इतनी बगावत करते हैं कि ऐसा कर दिया वैसा कर दिया। इंसान की जान अगर है, और उन्होंने नमाज से तो नहीं मना किया ना, हुकूमत सऊदी अरबिया ने आपको नमाज से नहीं मना किया, आपको सिर्फ गैदरिंग से मना किया है। और जैसा कि आपने बताया कि शोल्डर से शोल्डर जब हम मिला करके खड़े होते हैं तो वो जो कफ निकलता है बहुत ज़्यादा गैप नहीं होता हमारे दूसरे के मुंह में, और वो बआसानी ट्रांसफ़र हो सकते हैं। दूसरी चीज़ आपने बताया कि अगर कोई शख्स सजदे में गया है और सजदे में हम जाते हैं, जाहिर सी बात है दोनों हाथ रखते हैं, अगर वो शख्स इफेक्टिव है, मुतासिर है वो, और उसके हाथों में वायरस है, और जैसा आपने कहा कि जहाँ भी रखेंगे, अगर आपने बॉटल लिया तो बॉटल पर आ जाएगा, अगर आपने मोबाइल खाया तो मोबाइल पर चला जाएगा, तो क्या ये वायरस उन सज्जादों पर ट्रांसफ़र नहीं हो जाएगा? तो हुकूमत ने जो भी एहतियाती तदाबीर किए हैं, मैं समझता हूँ कि लोगों का बात करना ये पागलपन है और बेवकूफ़ी है, और लोग इसके खतरात से वाकिफ़ नहीं हैं। अल्लाह के रसूल के ज़माने में बारिश होती है और मस्जिदों से रोक करके उन्हें कहा जाता है कि जाओ अपने घर ही में नमाज पढ़ो। तो इस्लाम में बड़ी आसानी है, इस्लाम इतना सख्त नहीं है कि नहीं आपको मस्जिद में जा कर के ही नमाज पढ़ना है। भाई अल्लाह तबारक व तआला जितना ज़्यादा खुश अपने बंदे से उस वक्त होता है जब वो फरीजे को अख्तियार कर रहा होता है, तो उतना ही अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे से उस वक्त खुश हो रहा होता है जब वो रुख्सत को अख्तियार कर रहा होता है। तो चूंकि आपने जो कहा है वो मैं समझता हूँ कि हमारे उन सारे लोगों के लिए एक दलील है कि ये सिर्फ शरई नुक्ते नज़र से नहीं बल्कि तिब्बे नुक्ते नज़र से भी इसका एक असर है, जिससे बचने और बचाने के लिए हुकूमतें ममलकत सऊदी अरबिया ने ये कदम उठाया है। तो बहुत बहुत शुक्रिया। एक और बात मैं आपसे पूछना चाहूँ डॉक्टर साहब, चूँकि आपका वक्त बहुत कीमती है, हमारे साथ हमारे मशाइख भी हैं, सारे लोगों के अवकात बहुत कीमती है, चूँकि आपने मुझे 9 बजे तक का टाइम दिया था और आपने टाइम को बढ़ाया है, तो मैं आपसे फ़ायदा उठाना चाहूँगा। कुछ लोग ये कहते हैं कि बहुत ज़माने तक यानी 10 से 15 दिन तक लोगों को ये समझ में नहीं आता है कि इसको वायरस हो गया है, और वो हमारे बीच में रहता है, मिलता जुलता रहता है, खाता पीता, अचानक उसे जो है इस तरह के हालात इन हालात से दो चार होता है, तो ये क्या ये सही है? हजारों में, मिलियंस में, लाखों में ये बच जाता है। अच्छा, सबसे पहले तो ये होता है कि आपके बंदे के मुंह के कैविटी में वो आके अपनी जगह बनाता है, वहाँ पे वो ग्रो करता है, और फिर ये गला 4 दिन तक, वो उसके बाद 4 दिन में वो गले में सोजश करता है, जिससे उसको गला लगता है, गले में खांसी होना शुरू हो जाती है। यानी आपके कहने के हिसाब से, 4 दिन वो गले में चिमटा होता है? वो मैंने एक आइडियो रिकॉर्डिंग की थी यही, कि किसी डॉक्टर का कॉल मैंने देखा था, पढ़ा था कई जगह पे, तो मैंने सोचा कि इसको रिकॉर्ड कर दिया जाए कि इस वक्त जब 4 दिन तक यहाँ पे होता है, तो अगर हम गर्म पानी पिएं या नमकीन पानी से कुल्ली करें या ऐसे पानी से जिसके अंदर सिरके की आमेजिश होती है, तो वो यहाँ से जा नहीं पाता और यहीं पर ख़त्म हो जाता, तो क्या बात सही डॉक्टर साहब? वायरस खत्म हो सकता है।
अच्छा, पानी पीने से ये फायदा हो सकता है आपको कहने से जो माउथ में ग्रोथ होगी वो यकीनन स्लो हो जाएगी या रुक जाएगी। जी जो हिडन होगा वो अपना काम वहां से करेगा। लेकिन मैं कह रहा था 4 दिन के बाद वो सांस का जो ट्यूब है, सांस के नाल के जो गले में होती है, फिर वो उसकी तरफ बढ़ना शुरू हो जाता है। तो बंदे को पता नहीं होता, फिर आस्ता आस्ता जाके लंग्स के छोटे छोटे ट्यूब्स में चला जाता है और फिर वहां पे अपना काम करता है, उन हिस्सों को वो खत्म करना शुरू कर देता है। जी तो बंदे को तब पता चलता है जब उसको खांसी डेवलप होती है, नीचे से खांसी लंग्स की जोरदार खांसी डेवलप होती है, तब तक वो 50-60% अफेक्टेड हो चुका होता है, उसको नुकसान हो गया होता है। तो अगर किसी बंदे का गला पहले खराब हो रहा हो, गले में ताकत हो रही हो, खांसी हल्की सी शुरू हो रही हो, बुखार आ रहा हो, तो फौरन जाके हॉस्पिटल में दिखाए, एहतियाती तदाबीर जरूरी है। ठीक है जी। मैं इस वायरस को एक तो नेगेटिव इसलिए ले रहा हूँ कि साथ में इसको नुकसान पहुंचा रहा है। हाँ जी बिल्कुल। उसका पॉजिटिव मैं रूप बता रहा हूँ कि ये हमारे मजहब की बड़ी ब्रीच हो जाएगी, दुनिया को पता चल गया कि मुसलमान वो वाहिद कौन है, वो वाहिद मजहब है जिसके लोग 5 मरतबा नमाज पढ़ते हैं, 5 मरतबा वजू करते हैं, 5 मरतबा हाथ धोते हैं, और ये दुनिया का वाहिद मजहब है जो मुंह भी साफ करते हैं, जो अपना नाक भी साफ करते हैं। अब ये चीज इतनी, मैं आपको बता रहा हूँ, इस वायरस से हमारे इस्लाम का इतना मैसेज आगे जाएगा, दुनिया चेंज हो जाएगी। देखेंगे कि इन लोगों में वायरस का इन्फेक्शन बहुत कम हो रहा है, इतनी में 500 लोग मर रहे हैं, पाकिस्तान में शुरू हुआ है, अभी तक 2 लोगों की डेथ, वो भी ओल्ड एज किसी और प्रॉब्लम की वजह से। ये वायरस उन लोगों को क्यों नहीं मारता, ये हमें क्यों मारता? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अब आपकी बात को मैं जरा आगे बढ़ाऊं डॉक्टर साहब, कि वो चाइना जहाँ पे मुसलमानों का जीना दूभर था, जहाँ के लोगों ने मुसलमानों के ऊपर जुल्म सितम का पहाड़ तोड़ा है, वो वीडियोस आज भी व्हाट्सएप या मतलब यूट्यूब के ऊपर मौजूद हैं, जिन्हें हम और आप देख नहीं सकते हैं, बिल्कुल नहीं देख सकते हैं। लेकिन अभी जब ये कोरोना वायरस आया और उसने चाइना के अंदर तबाही मचाई, तो हमारे यहाँ इंडिया में आज तक पे ब्रेकिंग न्यूज चला। आप सोच लीजिए कि आज तक अगर ये ब्रेकिंग न्यूज चला रहा है तो उसकी कोई हकीकत है। ब्रेकिंग न्यूज में वो ये चला रहा है कि चाइना के प्राइम मिनिस्टर ने ये दावा किया है और लोगों से ये अपील की है और मुसलमानों से जाकर के उनकी मस्जिदों में अपील की है कि आप लोग दुआएं करें, आप लोग नमाज पढ़ें। और तो यकीनन ये एक बेहतरीन मैसेज है कि वो लोग जिनको मिटाने के दर पे थे, और मैंने एक वीडियो देखा व्हाट्सएप पे छोटा सा, कि वो चाइना जिसने कुरान मजीद के अंदर तहरीफ करने की बात करी थी, और वो लोग कोशिश भी कर रहे थे, मेहनत भी कर रहे थे, लेकिन मैंने देखा कि एक कार्टून एक बॉक्स ला करके रखा गया जिसके अंदर कुरान मजीद के चंद नुस्खे थे और वहां पे लोगों की तादाद बहुत ज्यादा थी, और वो लोग जिस तरह से पिल पड़े कुरान मजीद को लेने के लिए, उसको ले करके उन लोगों ने अपने दिल से लगाया, अपनी आंखों से लगाया। ये मंजर देख करके मैं बिल्कुल रो पड़ा कि वो कुरान जिसको मिटाने के लिए पूरा चाइना एक तरफ हो गया था, बल्कि पूरी दुनिया आप कहें कि पूरी दुनिया के अंदर जो शासने की जा रही है वो हम सर आपसे मुफ्ती नहीं है। हर जगह जहां का जहां भी वो आप देखें कि एक टीम ऐसी बैठी हुई है जो हमारे खिलाफ। वो अल्लाह ताला ने कहा भी कि युरीदून लियुतफिउ अल्लाह बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिहि वलो करिहल काफिरून, कि लोग हैं इसको मिटाने के लिए, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इसको पूरा करेगा। और जैसा कि आपने कहा कि कोरोना का एक पॉजिटिव साइड ये है कि लोगों को ये पता चल गया कि इस्लाम के फॉलोअर में इन चीज़ों का कम आना इस बात पर दाल है कि इस्लाम है एक मजहब, और जैसा कि अल्लाह ताला ने कहा कि इन दीना इंदल्लाह इस्लाम। तो बहुत सारे लोग इस वाक़े के बाद, और जब भी ऐसे वाक़यात होते हैं, चाहे वो डेनमार्क का वाक़या हो या और बहुत सारे, या 9/11 का मसला हो, ये सारे मसले जब आते हैं तो कहीं ना कहीं इस्लाम कबूल करने वालों के शरह में इजाफा होता है और लोग इस्लाम को पढ़ने के ऊपर मजबूर हो जाते हैं कि है क्या ये मजहब। तो इस तरीके से बहुत बहुत शुक्रिया आपके जवाब देने का। अब मैं डॉक्टर वसीम मोहम्मदी साहब की तरफ जाना चाहूँगा। डॉक्टर साहब, अभी आपने डॉक्टर नूर साहब की जबानी सुनी कि सऊदी अरबिया जिस तरह से जंगी पैमाने पर काम कर रहा है और जिस तरह से वो एहतियाती तदाबीर अख्तियार कर रहे हैं, और जाहिर सी बात है कि जब शरई कोई पहलू उनको क्लोज करना होता है या उस पर उस साइड पर जाकर के बात करनी होती है या कुछ ऐसे मसले से मस्जिदों का बंद करना हुआ, तो यहाँ की हुकूमत ने उसका फौरन नहीं बंद कर दिया, बल्कि हैत कबारा के पास वो गए और उनसे उन लोगों ने फतवा तलब किया और उनके फतवे के मुताबिक वो अमल करते हुए उन्होंने इसको क्लोज किया, और वो चंद दिनों के लिए, ऐसा नहीं कि हमेशा हमेशा के लिए क्लोज कर दिया गया। और जाहिर सी बात है उसके अंदर भलाई है, बेहतरी है हमारे लिए और आपके लिए। तो चूंकि हम हिंदुस्तान से ताल्लुक रखते हैं और आपका ताल्लुक भी हिंदुस्तान से है, तो
तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त ये हक बनता है कि हम शुक्रिया अदा करें मुल्क सऊदी अरबिया का, और इस हदीस को हम अपने सामने रखें कि अल्लाह के रसूल फरमाया कि जो लोगों का शुक्रिया अदा नहीं कर सकता वो अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बन नहीं सकता है। तो मैं आपको एक वक्त दूंगा कि आप हमारी तरफ से सारे लोगों की तरफ से जो यहाँ के अंदर हैं सऊदी अरबिया के लिए कुछ आप चंद अल्फाज कहें और कहें बताएं कि उनकी खिदमात क्या हैं लोगों के लिए और इस्लाम के लिए। जरा वक्त का ख्याल रखिएगा डॉक्टर साहब। जी ये बहुत अहम सवाल है, क्योंकि
इसमें बिल्कुल परेशान और हैरान नजर आ रहे हैं। यकीनन भाई का सवाल बिल्कुल बरवक्त है और बहुत ही अहम है। देखिए इस सिलसिले में अहले इल्म का जो फतवा सामने से गुजरा और बहुत सारी बातें हमने पढ़ी है, इस सिलसिले से यही है कि इंसान अगर मस्जिद में जुमा पढ़ रहा है तो ठीक है, क्योंकि मस्जिदें बंद हो चुकी हैं एहतियाती तदाबीर को सामने रखते हुए, इसलिए मस्जिदों में तो जुमा नहीं हो सकती है, लिहाजा घरों में जुमा की नमाज नहीं अदा की जाएगी। उनकी बात ने तो यहाँ तक कहा है कि अगर लोग इकट्ठा होकर घरों में जुमा की नमाज अदा करें तो बिदात के इंतकाम कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से घरों में जुमा की नमाज पढ़ना साबित नहीं है। लिहाजा हमें जुमा की नमाज नहीं पढ़नी है, वहाँ पर जोहर की नमाज पढ़नी है, और जोहर की नमाज की चार रकात है, इसलिए उसमें तस्वीर नहीं की जाएगी। आप जिस तरीके से आम दिनों में जोहर की नमाज पढ़ते हैं सुन्नतों के साथ, उसी तरीके से जुमा के दिन भी जोहर की नमाज मुकम्मल पढ़ेंगे। जज़ाकअल्लाह खैर शेख साहब, मैं एक बात अपने ऑडियंस को बताना चाहता हूँ, क्योंकि हम लोग जो यूज़ करते हैं कैमरे अपने, चाहे वो हमारे लैपटॉप का हो या हमारे मोबाइल का, और लाइव करने के लिए आमतौर से तो हम सामने वाला कैमरा इस्तेमाल करते हैं, तो जब हम सामने वाले कैमरे के साथ बैठ करके पानी पीते हैं तो उधर सामने से ऐसा लग रहा होता है कि हम बाएँ हाथ से पानी पी रहे हैं, जैसा कि मैं अभी करने जा रहा हूँ। शायद आप लोगों को ये लगेगा कि मैं बाएँ हाथ से पानी पी रहा हूँ। शेख मसूदुद्दीन साहब बताएं, शेख परवेज साहब बताएं कि क्या यही सही नहीं है कि मैं बाएँ हाथ से पानी पी रहा हूँ? ऐसा लग रहा है कि मैं बाएं हाथ से पी रहा हूँ। यहाँ अच्छा, वो यहाँ चूंकि ये कैमरा ऐसा है जो बता रहा है, मेरे ख्याल से लाइव जब हम दाएं हाथ से इधर अपने मोबाइल से करेंगे फ्रंट कैमरे से, तो ऐसा बताएगा कि हम बाएं हाथ से पी रहे हैं, लेकिन हम दाएं हाथ से ही पी रहे हैं। असल में कैमरे में जो फ्रंट वाला कैमरा होता है वो उल्टा सीधा दिखाता है, तो इसलिए मैंने इसको भी वजाहत कर दी कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि लोग पीते हैं तो लगता है कि बाएं हाथ से पी रहे हैं, तो शायद लोग ये समझ जाते होंगे कि ये देखें तालीम देते हैं कि दाएं हाथ से खाओ पियो और खुद बाएं हाथ से खाते पीते हैं। तो बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर नूर साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। चलें, जैसा कि आपने बहुत सारी चीज़ों की वजाहत की, और एक सवाल ये होता है कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम सेफ साइड पर हैं, हम महफूज हैं, ठीक है, लेकिन हम बिल्कुल इफेक्टिव नहीं है, बहुत ही सेटिस्फाई है अपने अपने सेहत को लेकर के, अपने हेल्थ को लेकर के, लेकिन आप खतरा महसूस करते हैं कि कहीं ऐसा ना हो ये वायरस हमारे घर में घुस जाए, हमारे अहलोयाल के ऊपर आ जाए, तो उससे निपटने के लिए हमें क्या कुछ करना चाहिए वो जरा बताइए। अच्छा, सबसे बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सबसे पहले जो है कि हम जो हमारा जो दरवाजा होता है जहाँ से कोई बाहर का बंदा आता है या आप अंदर आते हो, उसको टच करके अंदर आते, हाँ जी ठीक है जी जी। तो सबसे पहले एंट्री पॉइंट आपका गेट होता है, अपने घरों के दरवाजों के हैंडल्स को क्लीन रखो, कम से कम डेटोल से या अल्कोहल स्प्रे से उनको साफ रखें, हाँ। कि आप जब भी आए तो दूसरा ये होता है कि हमारे घरों में लोग काम करने आते हैं, खवातीन आती हैं आपके घर में सफाई करने के लिए आती हैं, तो ये पता नहीं होता कि वो कहाँ कहाँ से उनके आए, अगर आपके घर में आते हैं तो कम से कम अभी इस टाइम के अंदर उन लोगों को छुट्टी दे दें, उनको कहें कि आपको अपनी तनख्वाह देगी, हम आपको सैलरी देंगे, आप अपने घर में आराम करें, अभी इन्फेक्शन चल रहा है तो आप अपना एहतियात करें। तो ये बचा सकता है कि किसी बाहर वाले किसी बंदे को अंदर आने ना दें, जिससे आपके दूसरा ये कि आप मार्केट से चीज़ें ला रहे हैं, अब वो आपको पता नहीं कि उन डब्बों पर किस किसने हाथ लगाया, किसी ने उस पर खांस की हुई है, वहाँ से इन्फेक्शन ट्रांसमिट हुआ है, तो ये है कि आप उसकी पैकिंग जब हटाएं तो पैकिंग हटाने के बाद फौरन शापर में डालें और उसको टाई करके बाहर फेंक दें और अपने हाथों को साफ कर लें, तो इससे बचत हो जाएगी। और ये काम करें कि आप अपने घर को जो आपकी वेंटिलेशन है उसके विंडोज़ को खोल के रखें कि कम से कम हवा का गुजर हो, हवा आए और वो निकल जाए। अगर आप बंद रखेंगे कि कोई भी एक चीज़ अंदर आपके वायरस आ गया और आपने बंद रखा, स्पेशली जो हमारी फर्ज करें कि मैं दोबारा आता हूँ मस्जिदों पर, हमारे एयर कंडीशनर 24 घंटे तक चलते हैं जी, बाकी 27 से ऊपर का टेम्परेचर तो बाहर जरासीम को मारेगा, लेकिन अगर ये जरासीम अंदर आ गया, अगर हमारा टेम्परेचर बाहर 30 पे हो गया 40 पे हो गया, तो उस वायरस को कुछ नहीं करेगा, ये वायरस वहाँ ग्रो करेगा और चलता रहेगा, ये पूरा साल तक इन्फेक्शन ग्रो होता रहेगा जी। हमारी कोशिश ये करें कि अगर हमारी मस्जिदें हैं तो इस वक्त उनके एयर कंडीशनर बंद कर दिए जाएँ, उनकी विंडोज खोल दी जाएँ कि क्रॉस वेंटिलेशन हो, वहाँ पर भी इन्फेक्शन हो तो वायरस निकल जाए। अपने घरों के भी आप विंडोज खोल दें कि आप क्रॉस वेंटिलेशन होती रहे, और ये जो ये आपकी बैक्टीरिया या जो भी चीज़ें हैं बाहर आउट हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। तो मैं एक सवाल लेना चाहूँगा डॉक्टर वसीम मोहम्मदी साहब से, किसी का सवाल आया अलीगढ़ से, किसी का नहीं मेरे साहबजादे का सवाल है, उन्होंने पूछा है
कि क्या हम अल्कोहलिक सैनिटाइजर इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब जो सैनिटाइजर होते हैं उसमें कहीं ना कहीं कुछ आमेजिश होती है, डॉक्टर मोर साहब बेहोशी डाल सकते हैं इसके ऊपर, कि क्या वो उसके अंदर कुछ उनका उनकी आमेजिश होती है या मतलब कितने परसेंट होते हैं, तो क्या उनको इस्तेमाल किया जा सकता है कि नहीं इस्तेमाल किया जाता है? जी डॉक्टर, जी डॉक्टर वसीम सर। चलो ठीक है, ठीक है, ये सवाल मुंतकिल होता है शेख परवेज साहब आपकी तरफ। शेख परवेज साहब, शेख आपने अपना बंद कर रखा जी। शेख परवेज साहब, वो मेरे साहब जादे ने सवाल किया अधिकारी से, उन्होंने कहा कि क्या हम अल्कोहलिक सैनिटाइजर इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, जैसे परफ्यूम्स वगैरह में लोग बताते हैं कि होते हैं, तो क्या ऐसे परफ्यूम जी बताइए। माशाल्लाह बहुत प्यारा सवाल है और उनके ध्यान की दाद देनी पड़ेगी माशाल्लाह। हकीकत में उनका जो सवाल बहुत अच्छा है, क्योंकि अल्कोहल का इस्तेमाल करना वो जानते हैं सुनते हैं कि हराम, तो इसका हाथ में लगाना ये हराम नहीं है, क्योंकि बताते खुद वो चीज क्या है, हराम नहीं है वो हलाल है, लिहाजा हम बहुत बहुत शुक्रिया जवाब देने के लिए। और मैं अपने नाजरीन से अपने ऑडियंस से कहना चाहूँगा कि चूंकि मेरे ख्याल से लोग 85 या 90 तक हो गए थे, अभी लोगों की तादाद कम हुई, जो लोग भी हैं अगर आपके जहनों में कोई सवाल हो तो जब तक मैं डॉक्टर नूर साहब से सवाल पूछूंगा आप मेरे पास लिख करके भेज सकते हैं, मैं हमारे मशाइख बैठे हुए हैं और अगर वो तिब से रिलेटेड है तो डॉक्टर नूर साहब बैठे हुए हैं, मैं आपके सवाल उन तक ट्रांसफर करूंगा। तो मैं ये सवाल डॉक्टर नूर साहब आपसे पूछना चाहूंगा कि कोरोना वायरस जो इतना ख़तरनाक है और इतनी ख़तरनाकियों के साथ साथ इतना हलचल मचा चुका है और इतनी अमवात हो चुकी है और लोगों के अंदर खौफ हराज फैला हुआ है, तो अभी तक उसका कोई इलाज दरियाफ्त हुआ कि नहीं हुआ, या मतलब लोग उसके दरियाफ्त करने में लगे हुए हैं, तो ये इसके बारे में जरा रोशनी डाला, चूंकि आपका मैदान है, आपका मजाल है, तो आपसे बेहतर मैं समझता हूँ कि कोई इस पर रोशनी नहीं डाल सकता है। जी डॉक्टर मिश्रा, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा, इस सवाल के जवाब से पहले मैं एक देखना चाह रहा हूँ, हम एज अ डॉक्टर लोगों को ये बताते हैं कि जब आप खांसी करें तो अपना एक हाथ उठाएं और अपनी बाजू ऐसे करें, हमने मरने की तैयारी की नहीं, आगे हमें भयानक चीज नजर आ रही है पूरे यूरोप में, वेस्टर्न कंट्रीज में, और वो जो ना कुछ लोग हैं वो डर रहे हैं कि हम मर गए तो क्या होगा जी, तो क्या मरने की कोई तैयारी नहीं ना, हमने कोई तैयारी नहीं की, तो उस बंदे को जागरूक होगा यकीन, और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में यही कहा है कि ये तो लोग तो हजारों सालों की जिंदगी दी जाए तब ये कहेंगे कि हम पर मरना नहीं है, यकीनन वो त्वरा कि हमें मरना जरूर है, लेकिन क्या तदाबीर करनी जरूरी है, हमें इलाज करना बहुत जरूरी है, तो हमने कहा कि एहतियात तदाबीर में आप अपने हाथों को बार बार साफ रखें, बार बार से आ रहे पिछले शरीर जो है उसको आप अपने हाथों को साफ रखें, गार्गल्स करें, अपने नाक में पानी डालें, ये आप रूटीन की हैबिट बना लें कि जब भी किसी चीज़ को टच करें तो अपने हाथों को साफ करें। रही बात ट्रीटमेंट की, तो लोकल्स मेयर्स नहीं है कि आप अगर नमक का पानी बॉयल करके या गर्म करके नहीं गर्म हो तो आप अपने मुँह को साफ रखें, दो तीन मतलब आप कुछ ब्रश करें कि आपका गला साफ रहे, नाक में पानी डालें, दवाओं के जहाँ तक ताल्लुक है कि अभी तक वो कुछ ट्रायल्स चल रहे हैं, क्योंकि एंटीवायरस अभी तक कोई ऐसी दवाई नहीं करेंगे जो पहले दूसरे वायरस के लिए एंटीवायरस हमारी दवाएँ थी हमने यूज़ की, उससे लोगों की मौत परसेंटेज ज़्यादा हो गई, ज़्यादा लोगों का डेथ हो गया, तो इसका मतलब वो दवाइयाँ काम नहीं कर रही। अच्छा अच्छा, और दूसरी ये बात है कि जिन लोगों को दिल की तकलीफ है, किसी को शुगर की तकलीफ है, किसी को ज्वाइंट में सोजन का प्रॉब्लम है, स्पेशली ओल्ड एज वाले पीपल्स में ये
हमेशा सौदेबाजी नहीं करते हैं बल्कि हम इंसानियत के लिए जीते हैं और इंसानियत के लिए मरते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया जवाब देने के लिए मसूदीन साहब। शेख परवेज साहब, एक सवाल है कि किसी भाई ने सवाल किया है, आप मोबाइल अपना खोलिए, आपने बंद कर रखा है अपना साउंड, आप बंद ना किया करें। शेख परवेज अल्ताफ साहब, आप चूंकि पैनल में हैं इसलिए आपका साउंड खुला रहना जरूरी है जी, आप उसको ना बंद किया करें। शेख परवेज साहब जज़ाकअल्लाह खैर। एक सवाल किसी भाई का है कि वो कहते हैं कि जैसे एक फ्लैट में हम चार पांच लोग रहते हैं, दो तीन रूम है, दो उसमें है, दो उसमें है, दो उसमें है, तो क्या हमारे लिए अलग अलग नमाज पढ़ लेना मुनासिब ज्यादा होगा, बेहतर होगा, या हम आकर के जमात के साथ किसी हॉल में या किसी रूम में जहां हमने कारपेट वगैरह बिछा रखे हैं वहां पढ़ेंगे तो क्या बेहतर होगा? जी जी, तो उन लोगों को एक साथ में पढ़ना चाहिए, लेकिन अगर अलग अलग रहते हैं उनका आना जाना या उनका बाहर निकलना दूसरे तो किन लोगों से मिलना, उसके ताल्लुक से अगर हमें मार्फत नहीं है, अगर मालूम नहीं है, तो हमें चाहिए कि हम अलग अलग पढ़े। एहतियात का पहलू ये है कि हम अलग ही पढ़े, इसलिए कि हमें उनके ताल्लुक से मालूम नहीं है किन लोगों से उन्होंने मुलाकात की और किन लोगों के साथ वो गए और किन लोगों के साथ उनका उठना बैठना हुआ, किन चीज़ों को उन्होंने हाथ लगाया, हम उनके तब से नहीं जानते। जैसे कि हम एक बिल्डिंग के अंदर हैं, बहुत सारे लोग हैं, बल्कि बाद लोगों ने ये भी बयान किया कि एक बिल्डिंग के अंदर कुछ लोगों को ऊपर पूरे बिल्डिंग वालों को हो गया। जी जी ऐसे हो गया, बिल्डिंग में बिल्डिंग खास क्लेम के लोगों को हुआ और उसी वजह से बिल्डिंग में चार पाँच जो फ्लोर हैं सारे लोगों को ये बीमारी फैल गई। तो इसका मतलब है कि अगर एक बिल्डिंग के अंदर सारे लोग हैं तो हम किसी जगह को खास करके मर गए। असल मसला है इख्तलात का, इख्तलात ना हो, कौन किससे मिलता है, कैसे रहते हैं। लिहाजा घर के जो एक अपराध है दूसरा वो लोग हर कोई जानता है कि हमारे घर के अंदर मौजूद है, ये बाहर नहीं गए, ये साफ सुथरे, इसके वो अपने साथ पर सकते हैं, लेकिन अगर अलग अलग है तो उनको चाहिए कि अलग अलग भी पढ़े। बहुत शुक्रिया परवेज साहब जवाब देने के लिए। एक सवाल डॉक्टर नूर साहब आपके लिए आया है, कोई मुबीन खान साहब है, आपसे सवाल पूछ रहे हैं कि शेख मेरा सवाल डॉक्टर साहब से है कि कोरोना वाला सिचुएशन जो चल रहा है, जो हालात हम गुजर रहे हैं इस वक्त, मैं किस तरह का गिजा खाना चाहिए, इनमें सिस्टम बढ़ाने के लिए, मतलब वो मेरे ख्याल से वो कहना चाहते हैं कि वो डिफेंस पावर बढ़ाने के लिए, मतलब किस तरह से कौन सी गिजा ऐसी जो सही है, हेल्दी है, उसको हम खाएं और किन चीज़ों से हम परहेज करें, या वो खाना जो बहुत सारे हमारे कौन सऊदी अरबिया के अंदर एक रूम बना लेते हैं, दो टाइम तीन टाइम खाते हैं, तो उसके बारे में ज़रा रोशन डालें डॉक्टर साहब। जी जी नहीं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब ये कौन सी चीज़ें खानी चाहिए, तो मैं कहूँगा कि आप सारी चीज़ें खाएं, अगर बाहर का फ्रूट है, वेजिटेबल है, तो उसको अच्छी तरह धो लें, धोने के बाद आप काट के खा सकते हो, उसमें कोई हर्ज नहीं है। अगर आपको इम्यून मैकेनिज्म बढ़ाना है तो पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करें, ठीक है, इससे आपको ज़्यादा फायदा होगा, आपकी बॉडी बूस्ट होगी। विटामिन सी कहते हैं वो फायदा देती है, ऑरेंज वगैरह जैसे हैं उसमें विटामिन सी ज़्यादा है, लेमन में ज़्यादा है, तो आप पी सकते हैं। लेकिन कहने की बात है कि अगर आपके जिसमें पानी की कमी होगी तो आपका इम्यून सिस्टम स्लो हो जाएगा जी। तो बेहतर ये है कि आप कम से कम 10 से 12 गिलास रोजाना पानी के पिए, या हर घंटे में आप आधा गिलास पानी का पिए, यह आपको इम्यून को ज़्यादा फायदा देगा। और रही बात खाने पर, किसी किस्म की कोई ममानत नहीं है कि आप ये खाएं या ये ना खाएं, जिसमें आपका दिल कहे खाएं, उसका कोई इशू नहीं है। लेकिन इशू यह है कि जो चीज़ बाहर से आ रही है और आपने उनको ऐसे ही खा लिया, वो इजाज़त नहीं है। आप फ्रूट हो, वेजिटेबल हो, जो भी हो, उसको धोएं, साफ करें, उसके बाद खाएं। और मैं ये कहूँगा अगर आप होटल से कोई चीज़ मंगवा रहे हैं, प्लीज़ आप वहाँ का सलाद नहीं खाएं, क्योंकि आपको पता नहीं कुआर में कितने लोगों ने हाथ डाला है, कम से कम उसको अवॉइड करें। वहाँ की जो चटनी होती है जो बना के दही से मिला के बना कर देते हैं, प्लीज़ इसको अवॉइड करें। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं लगे हाथों आपसे पूछते चले कि ये हमारे कोई अब्दुल्ला खान साहब हैं, उन्होंने मेरे ख्याल से कई दफ़ा इस सवाल को दोहराया है, मुझे लगता है कि सवाल बहुत अहम है और पूछ भी लेना चाहिए कि खाने में किन किन चीज़ों को ज़्यादा खाएं, वो आपने बता दिया, जो इस मर्ज में बचने से मदद कर सके, जैसे लहसुन का खाना, प्याज का खाना, इसके बारे में ये थोड़ा सा व्हाट्सएप पे या सोशल मीडिया पढ़ने में आया कि लहसुन और प्याज ये आपके कुव्वत मुदाफ़ात को बढ़ाता है, या इन चीज़ों को खाने से जो है मतलब आप सेफ रह सकते हैं थोड़े से।
बताएं कि ये एक्सिस एक फूड है जिसमें तेजाबियत ज्यादा होती है, तो ये लोग समझते हैं कि इससे इम्यून सिस्टम बढ़ता है। ये ज्यादातर जो फायदा हमें देते हैं वो इसको फायदा मिलता है कि हमारे रगों में जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है उसको निकालने में हेल्पफुल होते हैं। रही बात वायरस को मारने के लिए या बैक्टीरिया को मारने के लिए एसिड का बड़ा रोल होता है। अच्छा, लेकिन बॉडी के अंदर अंदर जाके उसको किल नहीं कर सकता। अगर आप खाएं तो ठीक है, खा सकते हैं, लेकिन अभी कोई ऐसी रिसर्च नहीं आई है कि आप कच्चा पड़ा प्याज खा लें आधा खा लें तो आपका वायरस मर जाएगा। कि गले के अंदर तो उसका एसिड उसका इफेक्ट कर सकता है, लेकिन नीचे उसका कोई रोल नहीं है, बॉडी के अंदर उसका कोई मैकेनिज्म नहीं है। ठीक है, और रही बात आपको खुश रखिए, नींद अच्छी करें, पानी ज्यादा पिए, रेगुलर एक्सरसाइज आप करें, वॉक करें, तो इससे आपका मैकेनिज्म स्टिमुलेट हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अगर कोई डायबिटिक पेशेंट है तो दवाइयाँ खाएं, अपने शुगर को कंट्रोल में रखें। अगर कोई ब्लड प्रेशर का मरीज है तो दवाइयाँ खा के अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखें। जोड़ों के मरीज का दर्द है तो अपनी दवाइयाँ खाता रहे, दवाइयों को बंद ना करें, क्योंकि उनका ऑलरेडी जो डिफेंस सिस्टम होता है वो जो मुदाफ़त होती है वो कमज़ोर होती है। अगर वो दवाइयों को स्लो कर देंगे, खाने को कम कर देंगे, तो वो ज़्यादातर प्रॉब्लम हो सकता है कि वो अफेक्टेड हो जाए, आपका जो इन्फेक्शन उनके पास पहुँच जाए और उनको नुकसान पहुँचाए। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, एक सवाल आपके लिए और भी है, चूँकि हम लोग तो मीट मछली खाने वाले लोग हैं और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि अगर मछली ना मीट मछली ना खाए ना खाए तो नहीं खाते हैं। मुझे एक वाकया याद आ रहा है कि कोई एक साहब थे, तो अपनी ज़िंदगी में शाम के टाइम वो गोश्त खाते थे, मतलब उसके बिना उनका चलता नहीं था, ऐसा मैंने कहीं सुना है। तो वो एक बार उनके बच्ची की शादी हुई तो बच्ची के घर गए, और जब वहाँ गए तो रात के पहुँचते पहुँचते उनको 10-11 बज गए, तब तक वो लोग सो चुके थे। तो वो पता चला कि अब्बू आए हैं, तो बेचारे उठी और जो कुछ भी घर में था मुहैया था उसको बनाया बनाया उन्होंने। उसके बाद उन्होंने पेश किया तो देखा कि उन्होंने कहा कि बेटा इसमें तो गोश्त वगैरह नहीं है। तो कहने लगे कि अब्बू इस वक्त तो गोश्त अब कहाँ मिलेगा, तो कहने लगे कि बेटा रहने दीजिए, गोश्त रहने दीजिए, क्योंकि मैंने गोश्त ही खाए हैं शाम को, और मैं चाहता हूँ कि जब मेरा वहाँ मेनू आए अल्लाह ताला के यहाँ तो उसमें गोश्त लिखा हो कि गोश्त बंदा खाता था। तो उन्होंने खाना नहीं खाया। बहरहाल तब उनकी ये मैंने सुना है हमारे बुजुर्ग साहब, तो मैं कहने का मतलब ये है कि गोश्त चूंकि मरगूब गज़ा है और आजकल मुर्गी ज़्यादा सस्ती हो गई है, पता नहीं वो लोग डर गए हैं कि उसके अंदर कोरोना घुस गया है, तो क्या किस वक्त मुर्गी वगैरह खानी चाहिए या नहीं खानी चाहिए, और खानी चाहिए तो उसके खाने का तरीका क्या है, वो ज़रा आप बताएं, क्योंकि लोग बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं। और एक साथ और पूछ रहे हैं कि, और कई बार उनका सवाल रिपोर्ट हो चुका है कि हवाई जहाज में कोरोना वायरस होने का खतरा है या नहीं है। मछली जो है पानी का ये जानता है, और ये ज्यादातर मच्छर वगैरह ये जीव वगैरह जो इंसेक्ट होते हैं वो खाते हैं, तो इससे ज्यादातर मलेरिया तो फैल सकता है अगर आप उसको अच्छी तरह ना पकाएं। तो मलेरिया तो होता है ज्यादातर मछली का टाइम होता है तो लोगों में मलेरिया ज्यादा बढ़ जाता है। अगर मछली को आप पका के थोड़ा टाइम रख दें, 2-4 घंटे खुला रख दें, तो उसमें बैक्टीरियल ग्रोथ हो सकती है, फूड पॉइजनिंग हो सकती है। ठीक है, रही बात गोश्त कितना खाना चाहिए, मछली की मछली कितनी खानी चाहिए, तो उसका मैं सिंपल आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ। जितना किलो आपका वजन है, अगर आपका 100 किलो वजन है तो 100 ग्राम से ज्यादा गोश्त या मछली नहीं खाए पूरे दिन में। अच्छा, जी डॉक्टर साहब, तो डॉक्टर साहब ये कह रहे हैं कि अगर मछली आपको खानी है, वो मीट खानी है आपको, तो आपने वजन के हिसाब से खाइए। अगर आप 60 किलो के हैं तो मेरे ख्याल से 60 ग्राम खाइए, अगर आप 80 किलो के हैं तो 80 ग्राम खाइए, अगर आप 100 किलो के हैं तो आप 100 ग्राम खाइए। तो जितना है उसका आप जितने किलो के हैं उतने ग्राम में कर दीजिए। बहरहाल शेख दुत्तू वसीम साहब, आपके पास सवाल मैं इसलिए लेके आ रहा हूँ कि चूंकि वक्त भी ज़्यादा हो रहा है मेरे ख्याल से, और आप लोग ने भी अपना काफ़ी टाइम दिया है, मेरे ख्याल से डॉक्टर मोहन साहब थोड़े बिजी हैं, तो ये बताएं कि एक मुसलमान होने के तई हमारा इस वक्त क्या फ़र्ज बनता है कि हम किस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारें, और अपनी ज़िंदगी के अंदर जिस तरह से हम मुनहरिफ हैं, क्या उस इन्हराफ को हमें बदलना चाहिए, अपनी तर्ज ज़िंदगी को बदलना चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला से हमें लो लगाना चाहिए, यकीन लो लगाना चाहिए, लेकिन आजकल के हमारे जो इख्वान हैं वो वही कजरवी है, वही रहरवी है, तो आप बताएं कि वो बेरहरवी है, तो आप क्या मतलब बताना चाहेंगे, नसीहत करना चाहेंगे डॉक्टर साहब ऐसे लोगों को।
डॉक्टर साहब आपका माइक बंद है। देखिए जो मसला है मेरे ख्याल से इस पर बात हुई है, उसको मैं थोड़ा सा अंदाज दोबारा बता देता हूँ। जी जी सबसे पहली बात कि इंसान को अल्लाह ताला से लगाव लगाना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह ताला ही सारी चीज़ों का मालिक है और उसके बगैर मर्जी के कोई पत्ता भी हरकत नहीं कर सकता। वो अपनी कुदरत से अपनी जो है अपने एहसान और फलों काम से नियमतें लाता है और अपनी हिकमत के तहत आजमाने के लिए या आदाब देने के लिए या किसी और चीज़ के लिए वो इस तरह की बीमारियाँ और इस तरह के मसाइल दिलाता है। तो सबसे पहले तो एक इंसान को एक मुसलमान को अल्लाह ताला पर रुजू करना चाहिए और शेख नसीरुद्दीन साहब ने जो शानदार गुफ्तगू की है और जो उन्होंने अजकार की तरफ इशारा किया है उन अजकार की पाबंदी करनी चाहिए। सुबह के अजकार हैं, शाम के अजकार हैं, हर नमाज के बाद अजकार हैं, कतर से मौजूदैन हैं और दीगर उन्होंने दुआएँ बताई हैं उनको आगे करें, उनको लागू करें। दूसरी बात जो वही जो इससे पहले बात थी कि आदमी एहतियाती तदाबीर को एक्सपर्ट्स की जो बातें डॉक्टरों की जो बातें डॉक्टर साहब ने बहुत सारी चीज़ें आपको बता दी उनको आप अपनाएं, एहतियात कर दें और गाय दर्जे का एहतियात कर दें क्योंकि ये आपके नफ्स का और जान और जान के नहीं। आदमी को बहुत ज़्यादा हरीस होना चाहिए, शरीर तकादा भी है और इंसानी तकादा भी है और इंसान की फितरत भी। तो पहली बात तो आप अल्लाह ताला की तरफ रुजू करें, उससे लौ लगाएं, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें, गिरनाएँ तौबा करें और जो अजकार भी आपको बताए गए हैं उनकी पाबंदी करें, उन दुआओं की पाबंदी करें। दूसरी बात क्या तदाबीर आपको दिए गए हैं जो एहतियात जो चीज़ें एहतियात करने के लिए कही गई हैं, जो एहतियातन जो चीज़ें आपको अपनाने के लिए कही गई हैं उन चीज़ों को अपनाएं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। क्योंकि सिर्फ तवक्कुल तवक्कुल ना करें, तवक्कुल का मतलब ये है कि आप असबाब को भी अपनाएं। तो अल्लाह ताला से रुजू करें, अल्लाह ताला पर भरोसा रखें और ये भरोसा उस वक्त मुकम्मल होगा जब आप असबाब को अपनाएंगे। तो इन सारी चीज़ों को भी आप अपनाएं, एहतियात करते तो इंशाअल्लाह आप महफूज रहेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस बीमारी से, इस वबा से और दीगर बीमारियों से हम सब को महफूज रखे, पूरी इंसानियत को महफूज रखे और बचाए और इस वबा को जल्द से जल्द ख़त्म करे और जल्द से जल्द हम लोगों को, तमाम इंसानों को, तमाम मुसलमानों को इससे नजात दे। जज़ाकअल्लाह खैर शेख साहब, मैं शाकिर मामू हूँ शेख मसीह साहब का और आपका भी की और शेख परवेज साहब का कि आप तीनों लोगों ने एक ऐसी चीज़ की तरफ तवज्जो दिलाई है जिससे लोग गाफिल हैं और शायद लोग ये समझते हैं कि हम नमाज में जाएंगे जब ही दुआ करेंगे या नमाज के बाद ही सिर्फ दुआ है, जो कि एक मफहूम गलत मफहूम है। दुआ तो आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को आप देखें तो आपका उठना बैठना सोना जागना चलना फिरना ये सब कुछ अजकार पर मुश्तमिल है और सुबह शाम के अजकार जो शेख मसीह साहब ने बताए और उसके जो फवाइद बताए वो हमसे मख्फी नहीं है। और एक किताब जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है जो मेरे ख्याल से तकरीबन 60 या 62 लैंग्वेज के अंदर उसका तर्जमा भी हो चुका है, हिस्सुल मुस्लिम, उसका नाम ही मौलिफ या मुसनफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने हिस्सुल मुस्लिम रखा है, ये माना करके कि मुसलमानों के लिए किला है, मजबूत किला है। जिस तरह से एक शख्स जब किले में जाता है तो तमाम खतरात में महफूज हो जाता है, उसी तरीके से अगर हम दुआओं का विर्द करें या दुआओं को सुबह के दुआओं को और शाम के दुआओं को पढ़ लिया करें तो यकीन मानिए कि आप शैतान से महफूज रहेंगे, कोई मुसीबत आपके ऊपर नहीं आएगी। यहाँ तक कि मुझे याद आ रहा है कि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि दशक अपने घर से निकलेगा और उसने कह दिया बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कौन शख्स ऐसा जो नहीं जानता है बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। शेख परवेज साहब, मैं आपसे चाहूँगा कि आप इस दुआ के बारे में थोड़ी सी रोशनी डालें कि इसके बारे में अल्लाह के रसूल का क्या फरमान है और ये कितना बेनिफिटेबल दुआ है और ये हम सबको कहना चाहिए। आप घर से निकल रहे हैं, बीवी है, शौहर है, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं, नौजवान लोग हैं, जो भी घर से निकले, हमारा बड़ा मसला ये है कि हम घर से निकलते हैं तो बड़ी जल्दी में निकलते हैं, किसी के यहाँ मोबाइल लगा हुआ है, कोई चाबी डाले हुए हैं, कोई सिगरेट पी के जा रहा है, कोई भागता रहा है, गलत है। आप जब निकलें घर से तो ये दुआ पढ़ें बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। शेख परवेज साहब, इसके बारे में आप रोशनी डालें कि इसका फ़ायदा क्या है ताकि हमारे नाज़रीन जो नहीं जानते हैं वो जान सकें। जज़ाकअल्लाह खैर। जब कोई अपने घर से निकलता है तो शैतान उससे दूर भाग जाता है और कहता है उदीता उफीता उदीता कि तुम्हें हिदायत मिल गई,
तुम सही रास्ता पर तुमने सही रास्ते को अख्तियार कर लिया, यानी सही रास्ते की तुम्हारी रहनुमाई होगी। वो उकी तुम हर शर से, हर बुराई से, हर मुसीबत से, हर परेशानी से तुम बचा लिए गए। वो उकी था वो खुफी था और तुम्हारे लिए काफी हो गया, अब तुम्हें कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती है। लिहाजा इंसान जब इस दुआ को पढ़ता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हिफ्ज़ो अमान में आ जाता है। लिहाजा इसका हमें इहतमाम करना चाहिए कि जब भी हम घर से निकले उस दुआ को पढ़ें, घर में काफिर हो तो हमें चाहिए कि हम उस दुआ को पढ़ें ताकि हम हर शख्स से, हर मुसीबत से महफूज रहें। जज़ाकअल्लाह खैर शेख साहब, बारकअल्लाहु फीकुम। कुछ सवाल और भी है, मैं देख लूँ अगर एक सवाल हो तो शेख मसीह साहब उसका जवाब देते, उसके बाद मीटिंग को ख़त्म करें क्योंकि तकरीबन पौने दो घंटे। जी शेख फरमाए। शेख प्रवेश साहब जी फरमाए। शेख एक नुकता रह गया है दुआ के ताल्लुक से कि हम दुआओं का इहतमाम करें। बिल्कुल, बहुत सारे लोग करते भी हैं। जी जी। लेकिन हकीकी हकीकत में देखा जाए तो बहुत सारे लोगों की तरफ से ये इश्कार या सवाल पैदा होता है कि दुआ करते हैं लेकिन उसका कोई रिजल्ट नहीं मिलता है। जी जी हाँ जी बिल्कुल। मुझे क्या है? बहुत सही। सबसे पहली चीज, इंसान को अपनी रोजी हलाल करनी चाहिए, और रोजी हलाल में सिर्फ यही नहीं है कि हम सेब संतरा गोश्त मछली खाएं, यही सब रोजी का सही। हमारी कमाई का सोर्स क्या है, हम किस तरीके से कमा रहे हैं, क्या हमारे कमाई का जो जरिया है हराम है, नाजायज है, तो ये भी हराम में आता है क्योंकि अल्लाह आखिर भी फरमाते हैं कि अल्लाह कहता है इन्नल्लाह तय्यिबुन ला यक़बलु इल्ला तय्यिबा। अल्लाह पाक और साफ है, और पाक और हलाल चीज ही के जरिए से जो इंसान अपनी रोजी खाता है और अपने जिस्म की परवरिश करता है तो अल्लाह उसकी इबादत कबूल करता है, उसकी दुआएं कबूल करता है। जी जी। साथ ही साथ आप सिर्फ ऐसा ना सोचें कि हम दुआ कर रहे हैं सिर्फ जुबान से हिला दिए, इस तरह हम बटन दबाते हैं लाइट जल गई, ये हमारा मामला नहीं होना चाहिए। दुआ पढ़ने के वक्त इंसान का दिल हाजिर होना चाहिए, दिमाग हाजिर होना चाहिए, उन अल्फाज पर इंसान को गौर करना चाहिए, और उसके जो फवायद इस्लाम में और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आदेश में बतलाए हैं उस पर हमारा बिल्कुल तवज्जो होना चाहिए कि मैं क्या कह रहा हूँ, क्या मांग रहा हूँ। सिर्फ ऐसे नहीं कि जुबान से अदा कर दिया मामला खत्म हो गया, क्योंकि अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि आप अल्लाह से दुआ करें तो आपको यकीन होना चाहिए कि अल्लाह हमको ये चीज़ देगा जो बताया गया है, और आप अगर गाफिल हैं, लहो लहीफ के शिकार हैं, जुबान से कुछ पढ़ रहे हैं, दिल में कुछ सोच रहे हैं, तो यकीनन आपको उससे वो फायदा नहीं होगा। जिस तरह बात आगे तो कहते हैं कि दुआओं में असर दुआ करने वाले के तवक्कुल, यकीन, ईमान और इस्तेहजार कल्ब के एतबार से होता है। जिस तरह हथियार होता है, हथियार अपने अंदर थोड़ा पावर नहीं रखता है, चलाने वाले के सलाहियत पर महारत पर डिपेंड करता है। आपको बंदूक दे दिया जाए और आप बंदूक चलाना ले जाए तो बंदूक की गलती नहीं है। सही। तो जिस एतबार से बंदूक या कोई हथियार चलाते हो, दुआ को हमारे लिए इस्लाम में बताया गया दुआ उससे नाफिल मुमिनी, दुआ मुमिन का हथियार है, और हमारा हथियार जो है उसको चलाने का अंदाज भी बताया गया है कि आप हलाल रोजी कमाए, जैसे कि अल्लाह के नबी ने एक साहबी को कहा था कि आप अपनी रोजी पाक कर लो, तुम मुस्तजाब दावा बन जाओगे, तुम्हारी दुआएं अल्लाह कबूल करेगा। इसलिए हम जब भी दुआ करें तो इन बातों का हमें ख्याल रखना चाहिए। जज़ाकअल्लाह खैर सर। वक्त की नज़ाकत को देखते हुए मैं थोड़ा सा आपको रोकना चाहूँगा। हमारे पास डॉक्टर नूर साहब दोबारा आ चुके हैं, तकरीबन आपके पास मुकम्मल हो चुकी है। डॉक्टर नूर साहब, बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि फलों में हम कौन सा फल खाएं, खाएं या ना खाएं, या इसी तरीके से दही है, जबादी है, ये चीज़ इस्तेमाल करें, क्योंकि लोग कहते हैं कि ठंडी की वजह से ये अटैक ज़्यादा करता है, तो अपने जिस्म को गर्म करने के लिए हम फल फ्रूट खाएं या वो उन चीजों से परहेज करें, या कौन से फल फ्रूट खाएं, तो उसके बारे में जरा आप रोशन डाल डॉक्टर साहब। अच्छा, सबसे जो पहली बात है, ये सारी का डिस्कनेक्ट हो गया, सबसे पहली बात है कि कोई भी खुली हुई रखी चीज नहीं खाओ, कोई भी बाहर की चीज आए तो उसको धो के साफ करके खाओ। तो डॉक्टर साहब, जो पांडा वगैरह में जो फल फ्रूट रखे रहते, बाहर रखे रहते हैं। बिल्कुल सही कह रहे हो, उसको जब आप ले आए तो आप नीम गर्म पानी को उसमें धो दें, साफ कर लें, और जिस फल की स्किन उतारनी होगी उसको पील कर ले और अंदर का सका ले। जैसे बनाना है उसमें कोई इन्फेक्शन नहीं है, ऑरेंज है उसमें कोई इन्फेक्शन नहीं है, एप्पल का आप बाहर का छिलका हटा के खा ले, कोई फर्क उसमें आपको इन्फेक्शन नहीं होगा। आप पहले हम बात कर रहे थे कितना गोश्त खाना चाहिए, मेरी बात ये डिस्कनेक्ट हो गई थी। गोश्त मछली आप इतना खाएं, 1 किलो पे 1 ग्राम,
अगर आपका वजन 50 किलो है तो 50 ग्राम का है, अगर 100 किलो है तो 100 ग्राम का है, इससे ज्यादा तेल की कोटा आपकी नहीं है। अगर कुछ लोग कहते हैं कि मुझे पूरी मुर्गी खानी है तो ये उसके बॉडी से ज्यादा हो गया, पर ये होगा कि ये आगे जाके नुकसान देगा। इसके गुर्दों को, इंजनों को निकालना है, इसके बॉडी को एब्जॉर्ब करना है, और ज्यादातर जो लोग गोश्त ज्यादा खाते हैं उनके पाँव में दर्द रहता है। यानी मेरे ख्याल से आजकल एक दो गोटी पे इक्तफा करना चाहिए हमारे शबाब को, हमारे लोगों को। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, थोड़ा जायका ले लें, बस जायका ले लें, काफी है। काफी है, और आजकल तो मैं कहूँगा सब्जियाँ ज्यादा खाएं तो वो इम्यूनिटी को बूस्ट करेगी कम्पेयर टू आपके गोश्त और मछली से। बिल्कुल, तो आप सब्जियाँ ज्यादा खाएं, बॉइल करें और उनको अच्छी तरह पकाएं और खा लें, आपको फायदा होगा। और रखी हुई कोई चीज नहीं खाएं, अगर कोई चीज बाहर से आती है, मैंने सवाल देखा कि कोई बंदा बाहर से डिलीवरी करता है, फिर उसको क्या करें? आप ले लें, उसकी बाहर की पैकिंग हटा के अपने शॉपर में डाल के बंद कर लें, और उस खाने को दोबारा गर्म करें, अपनी प्लेट में डालें और खाएं, तैयार धो लें, और कुछ भी नहीं करना है, यही करना है। लेकिन एक चीज देखें कि वो चीज ज्यादा रखी ना हो, बासी ना हो, उसके बासी चीज खाने से आपको वो नुकसान होगा। रही बात दही खानी चाहिए, जुबदा खाना चाहिए, लबन खानी चाहिए, नहीं, यहाँ पे हर चीज बहुत अच्छी पैकिंग में आती है, तो यहाँ पे मुझे कोई मसला नहीं रहता कि अगर आप ले आए मार्केट से वो पैक है चीज, उसको आपने ओपन किया और खाया तो इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा। रही बात की वायरस आपके बॉडी से अंदर से पैदा नहीं होता, आपके घर से नहीं आता, ये वायरस बाहर से आता है, और मैंने अर्ज किया कि ये आपके बंदे के ओरल कैविटी में, नाक में, आंखों के थ्रू या माउथ के थ्रू ये एंटर होता है जी। अगर आपने खाना खा लिया, वो पैक है, दही का पैकेट पैक है, मक्खन आपने ले लिया, क्रीम ले ली, तो उसको आपने खोला, आपने खाया, तो उसमें किसी किस्म की कोई ममानत नहीं है, आप खा सकते हो, बिल्कुल खा सकते हो। लेकिन डॉक्टर साहब एक बात जहन में आ सकती है कि जब वो पैक किया गया होगा, हो सकता है वो इफेक्टिव हो, तो ऐसा जहन में बात आ जाए? नहीं, जब पैकिंग की जाती है तो ऑटोमेटिक फैक्ट्रीज में पैकिंग होती है, कोई बंदा मैनुअल पैकिंग नहीं करता, मशीनों से होता है, ये वहां से, बिल्कुल मशीनों से होता है। अच्छा, एक डॉक्टर साहब एक सवाल हो रहा है कि किसी ने लिखा है कि वो आपसे सवाल पूछ रहे हैं कि ऑनलाइन जैसे आजकल ऑर्डर का बड़ा चलन है कि आपने ऑनलाइन कोई चीज बुक कर दी और वो आपके पास जो पार्सल है आपका, कोई एक डिलीवरी बॉय जो लेकर के आता है, वो इफेक्टिव है, अब हम उससे कैसे रिसीव करें, क्या करें, कैसे क्या करें, ये सारे मसाइल हैं। अच्छा, रही बात ये कि लोग सोचते हैं कि चाइना में इन्फेक्शन ज्यादा है, चाइना से पार्सल आया और यहाँ पहुंचते पहुंचते हमें इन्फेक्शन ट्रांसमिट हो जाएगा, तो ये टोटल गलत बात है। उस गत्ते पे वो जो जरासीम होगा, जो वायरस है, कोरोना वायरस, ये 8 घंटे 10 घंटे से ज्यादा सर्वाइव नहीं करेगा, और अगर वो वहां से ट्रेवल कर रहा है तो ये रास्ते में मर गया। नहीं, कोरोना आप चाइना के बाद छोड़ दें, आप चाइना के बाद छोड़ दें, जैसे मिसाल के तौर हमारे शहर मुंबई में या हमारे अलीगढ़ में या हमारे दिल्ली में जो डिलीवरी बॉय है वो लेकर के आ रहा है, वो इफेक्टिव है। ठीक है, अच्छा पहली बात ये, अगर वो बंदा आता है, आपको लगता है कि इसको बुखार नजर महसूस हो रहा है या इसको खांसी है, तो आपको पहले पता चल जाएगा कि ये बंदा इफेक्टेड है। अगर नहीं है तो आप पैकिंग की, उसकी पैक जो है उसको हटा के, मैंने पहले भी कहा कि जो भी चीजें आप ओपन कर रहे हैं, सील तोड़ रहे हैं, उनको खोल के प्लास्टिक शॉपर में डालें, उसको नाप लगा के बाहर फेंक दें, उसको अंदर नहीं आप रखें ज्यादा घर में, अपने हाथों को साफ करें, अंदर वाली चीज को कोई इन्फेक्शन नहीं होगा। बिल्कुल सही, जज़ाकअल्लाह खैर। डॉक्टर साहब शेख परवेज साहब, एक सवाल आपके लिए ये है कि जैसे देखा ये जाता है कि हम दुआएं करते हैं दुआएं कबूल नहीं होती हैं, कई दफा ऐसा होता है कुछ लोग आजिज आकर के दुआएं करना छोड़ देते हैं, यार अभी क्या दुआ करना, मैं तो मांग मांग करके थक ही गया, मुझे नहीं ये चीज़, तो क्या दुआ करें, तो जरा आप उसके बारे में मुख्तसर रोशनी डालना चाहिए, मुख्तसर रखिएगा जरा, पैर का शुरू रखिएगा। जी शेख, हमें दुआएं करने से उबताना नहीं चाहिए, दुआ एक इबादत है, दुआ एक इबादत है, और जब बंदा दुआ करता है तो या तो उसकी दुआ को अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल कर लेता है और जो मांगता है उससे वादा कर देता है, ये फायदा ये है दुआ करने का, इसलिए हमें दुआ से उठाना नहीं चाहिए। या दुआ करने से बंदा दुआ करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका जखीरा आखिरत के लिए रखता है, आखिर में उसका बदला उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन अदा करेगा। या बंदा अगर दुआ करता है उसकी उम्र में मुसीबत या कोई परेशानी आने वाली होती है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस दुआ की वजह से उस मुसीबत और परेशानी को दूर कर देता है। लिहाजा हमें ये नहीं सोचना चाहिए दुआ करते वक्त कि हम दुआएं करते हैं और हमारी दुआएं कबूल नहीं होती हैं, इसलिए हमें दुआ नहीं करनी चाहिए, ऐसा नहीं सोचना चाहिए, बल्कि हमें बराबर दुआ करते रहना चाहिए। और दुआ के तालुक से बहुत ताकीद आई हुई है, दुआ के अंदर कितनी
تاثیر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ دعا تقدیر کو بدل سکتی ہے، دعا تقدیر کو بھی بدل سکتی ہے، ہر انسان کو زیادہ سے زیادہ دعائیں کرتے رہنا چاہیے، اللہ رب العالمین ہم تمام کی دعاؤں کو قبول کرنے، جزاک اللہ خیر. اور میں دعا کے تعلق سے شیخ مسیح صاحب نے ابھی تذکرہ کیا تھا کہ حرام چیزوں سے بچنا چاہیے. آج دیکھیں کہ ہم دعائیں کرتے ہیں اور دعاؤں کے لیے ایسا نہیں کہ بلکہ حرمین شریفین میں بھی دعائیں کی جاتی ہیں، ہم لوگ بھی اپنے یہاں دعائیں پڑھتے ہیں، قنوت نازلہ کا بھی ہم اہتمام کرتے ہیں. تو جو سب سے مین چیز ہے جو ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، اس میں شیخ صاحب نے ذکر کیا ہے. میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ہم حرام اور حلال کے بیچ میں کوئی تفرقہ نہیں کرتے، جو بھی آ رہا آنے دیجیے. میری بات سے آپ سارے لوگ جو بھی ہیں متفق ہوں گے کہ آج کل کے اس مادیت کے دور میں ایسا لگ رہا ہے کہ صرف پیسہ ہی پیسہ ہے، پیسہ آئے کہاں سے اس کی کوئی فکر نہیں ہے. اور ایسے بہت سارے لوگوں میں مل بھی چکا ہوں، میں نے ان سے بات بھی کی ہے، صاحب تھے تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ میرا بیٹا تو مہینے میں 40,000 کما لیتا ہے. تو ان سے کہا، میں نے کہا کہ اچھا یہ بتائیے کہ آپ کا بیٹا کرتا کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ڈرائیور ہے، ٹرک چلاتا ہے. ٹرک ڈرائیور کیسے 40,000 کما لے گا بھائی؟ اس کی تو سیلری نہیں ہوتی اتنی زیادہ. میکسیمم سیلری عبد النبی صاحب یہاں پہ ہیں اور ہندوستان کے بارے میں بتائیں گے وہ، کہ وہ وہاں کے جو ڈرائیورس ہوتے ہیں میکسیمم کی سیلری 8,000-10,000، بہت جو ڈرائیور ہوگا اس فیلڈ کا بہت ہی زیادہ ماہر، اس کو 10,000 ملتے ہوں گے. وہ بڑے دھڑلے کے ساتھ کہتے پھر رہے ہیں. تو اب یہی مسئلہ ہے کہ وہ کہاں سے لاتا ہے، پھل کا مارتا ہے، سامان بیچ لیا، کچھ چیز اور کر لیا، پیٹرول بیچ لیا، ڈیزل بیچ لیا. تو یہ ساری چیزیں ہماری نظریں اسی طرح کیوں نہیں جاتی ہیں کہ یہ جو ہے حرام کما کر کے لا رہا ہے، لا کر کے اپنے گھر والوں کو کھلاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت مشہور حدیث ہے کہ ایک شخص سفر سے تھکا ہوا آتا ہے، اس کے بال پرا گندا ہیں، چہرے پہ تھکاوٹ کے آثار ہیں، سفر کے آثار ہیں، اور وہ اپنے ہاتھ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اٹھاتا ہے اور دعا کرنا شروع کر دیتا ہے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ. دیکھو اب اگر آپ اس حدیث پہ تھوڑا سا غور کریں گے تو اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے، رد نہیں کی جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی دعا ہے کہ اگر بندہ ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو حیا آتی ہے کہ اپنے بندے کے ہاتھ کو خالی لوٹا دے. یہاں وہ چیزیں پائی جا رہی ہیں، مسافر ہیں، تھکا ہوا ہے، سفر کے آثار نمایاں ہیں، ہاتھ کو بھی وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اٹھا رکھا ہے، اس کے بعد کہتا ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ، پھر کیوں نہ دعا نہیں قبول ہوتی ہے؟ ریزن کیا ہے؟ ماکلہ حرام، وہ مشرب حرام، وہ ملبس حرام، وہ خود دیا بالحرام، اس کا کھانا حرام کا ہے، اس کا پینا حرام کا ہے، اس نے جو کپڑے پہن رکھے ہیں وہ حرام کا ہے، وہ خود دیا بالحرام، اس کی جو پرورش و پرداخت ہوئی وہ بھی حرام طریقے سے ہوئی ہے. آگے اللہ کے رسول نے فرمایا فأنى يستجاب لذلك، ایسے شخص کی دعا کیسے قبول کی جا سکتی ہے؟ تو دعائیں تو ہم کرتے ہیں، سارے لوگ کرتے ہیں، لیکن ہماری دعائیں کہیں نہ کہیں بے اثر ہو جاتی ہیں. مین وجہ اور مین ریزن یہی ہے کہ ہماری دعاؤں کے اندر اثر نہ ہونے کی مین وجہ یہ ہے کہ ہم حلال اور حرام کے بیچ میں تفریق نہیں کرتے ہیں. شیخ مسعود الدین صاحب، دعا کے تعلق سے میں آپ کو معاف کرنا چاہوں گا، دعا کے تعلق سے وہ حدیث آپ لوگوں کے سامنے پیش کریں کہ ایک شخص آتا ہے کہتا ہے کہ نہیں، تو ایسا ہوا بہت زیادہ کہ بندے نے دعا مانگی اور اللہ تعالیٰ نے اسے دعا دے دی. یہاں جو ہمارے اتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کلاس میں، تقریباً 85-86 لوگ تھے اور ابھی کچھ کم بچے ہیں، تقریباً 38 لوگ بچے ہوئے ہیں. تو ایسا ہوتا ہے کہ ہماری زندگی میں ہوا، آپ کی زندگی میں ہوا ہے کہ آپ نے دعا مانگی اور قبول ہو گئی، آپ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمرہ نصیب کر دے، آپ عمرہ کرنے چلے گئے. تو ایسی کچھ حدیثیں ہیں جو ہمیں بتلاتی ہیں کہ اس طرح سے ہمیں دعاؤں سے باز نہیں آنا چاہیے، اور دعائیں ہماری قبول ہوتی ہی ہیں، چاہے یہاں قبول یہاں ملے چاہے وہاں ملے. جی شیخ مسعود الدین صاحب، اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ مانگوں گا، اللہ کے نبی نے کہا اللہ اکثر، اللہ تو اور زیادہ دینے والا
बिल्कुल सही। तो अल्लाह देने से घबराता नहीं बल्कि अल्लाह के खजाने पे देने से उतना भी कमी नहीं होती है जितना समंदर में सुई डालकर सुई में पानी भरकर पानी को समंदर के पानी में कम कर देता है उतनी भी कमी अल्लाह के खजाने में नहीं होती है। साथ ही साथ अल्लाह के रसूल ने जो दुआ के तीन मरातिब बताए कबूल होने के कि आप जो मांग रहे हैं वही चीज आपको दे दे और ऐसा जैसे कि आपने जिक्र किया कि बहुत सारे लोग मांगते हैं अल्लाह को औलाद दे दे अल्लाह उनकी रोजी लगा दे अल्लाह को बीमारी से अल्लाह दे देता है और बसा अवकात अल्लाह ताला उनके उस दुआ को ना दे करके उसके बकल या उससे ज्यादा बड़ी मुसीबत जो आने वाली थी अल्लाह ताला उसको टाल देता है जैसा कि शेख ने इसका जिक्र किया। और या तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि बंदे को इस दुआ की जरूरत इस दुनिया में ज्यादा है या आखिरत में ज्यादा है अल्लाह उसके लिए बैलेंस कर देता है आखिरत के लिए क्योंकि अल्लाह ताला इंसान के बारे में बेहतर जानता है। तो बंदे की दुआएं कबूल होती हैं इसमें कोई शक नहीं है अगर वो आदाब और उन शरायत का ख्याल रखे जो शरीयत में बताई गई। जज़ाकअल्लाह खैर शेख साहब। शेख परवेज साहब आप आखिरी नसीहत हमारे नाज़रीन को पूछ करें वक्त को मद्देनजर रखते हुए एक 5 मिनट आपको दे रहे हैं आप कोई बहुत ही कीमती कलमा जो आप हमारे नाज़रीन का कहना चाहते हो और किसी अहम बात की तरफ आप लोगों की तवज्जो उधर कराना चाहते हो तो आप बराए मेहरबानी ज़रूर जो है रोशनी डालें ताकि हमारे जो लोग अभी तक डटे हुए हैं यानी शुरू से आ करके अभी तक और कब इसके कि आप कुछ फरमाए मैं अपने नाज़रीन को एक बात कहना चाहता हूँ कि इसी लिंक पे मैं संडे मंडे ट्यूसडे और वेडनेसडे इसी लिंक पे हम आपसे मिलेंगे सुबह सऊदी टाइम से 10 से 11 और शाम को 8 से 9 जो दो किताबें हम पढ़ाते हैं हदीस की और अकीदा की बहुत मशहूर है अरबाइन नौविया और कवायदुल अरबाब। और मैं आपको बताता चलूँ क्योंकि यहाँ हमारे बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो हमारे क्लास में आते हैं और तकरीबन जो लोग देख रहे हैं वो कहीं ना कहीं फैमिली से हैं उनके बच्चे हैं तो आप सारे लोगों के लिए बहुत मुफीद और बहुत इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम हमारे बच्चों के लिए है। हर मंडे और वेडनेसडे को शाम को 4:30 बजे से लेकर के 5:30 बजे तक सऊदी टाइम से वहाँ बच्चों को तालीम दी जाती है वजू की नमाज की हम उन्हें अकीदा सिखाते हैं और वो माहौल हम उन्हें देते हैं कि ताकि उन्हें मज़ा आए। और एक बार मैं गारंटी के साथ कहता हूँ एक बार अगर बच्चा उस क्लास के अंदर आ गया तो फिर वो आपसे बजित होकर के सिस्टम लेगा और आपसे कहेगा कि इस वक्त सिस्टम मुझे खाली चाहिए तो आप ज़रूर अपने बच्चों को जो है ये मौके फराहम कराएं अगर आप हिंदुस्तान के अंदर आएँ तो चूंकि हिंदुस्तान 2.5 घंटे हमसे आ गए उसको देख लें अगर पाकिस्तान में तो वहाँ के हिसाब से कोयल में है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं जो बाहर से जैसे कि अब्दुल्नूर साहब नमली साहब इंडिया से जैसा कि उन्होंने हिंदुस्तान के बारे में बताया मेरे एक साहब कोयल से थे तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं तो मैं चाहता हूँ कि इस प्रोग्राम को आप लोग फैलाएं मेरे एडवर्टाइज के लिए नहीं बल्कि आपके बच्चों के फायदे के लिए और आपके फायदे के लिए क्योंकि इस तरह से अगर आपने किया तो मुझे याद आती है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कि मन दल्ला अला खैर फलहु मिस्लु अज्र फाइलिही। आज के इस दौर में हम यहाँ बैठ करके आपसे महबूब गुफ्तगू हैं आपको हम देख भी रहे हैं आपको हम सुन भी रहे हैं ये पॉसिबल नहीं था जब लोग यही बैठ करके हम अपने दोस्तों से नहीं मिल सकते हैं और इस प्रोग्राम के जरिए से हम आपसे मिल रहे हैं। और मैं आपको बताऊं चूंकि आज का प्रोग्राम ज़्यादा अहम था इसलिए आज हमने इसको पेमेंट कर दिया वरना यह 40 मिनट के बाद डिस्काउंट कर दिया करता था तो आज इसका पेमेंट भी हो गया माशाल्लाह। और आप चाहे 24 घंटा इसको चलाएं और चाहे आपके क्लास में 2000 लोग आ जाए कोई मसला नहीं है। तो शेख परवेज साहब आखिरी कलमा आपका होगा उसके बाद हम आएंगे डॉक्टर नूर साहब की तरफ उसके बाद हम आएंगे शेख मसूदीन साहब की तरफ उसके बाद इस मंदिर से को बर्खास्त किया जाएगा इंशाल्लाह। तो शेख परवेज साहब आपकी राय ये है हमारी राय ये है जी कि इख्तितामी और नसीहती कलमा अगर दुत्तूर साहब को देना बेहतर होगा। मेरे ख्याल से दुत्तूर साहब जा चुके हैं वो किसी वजह से है नहीं यहाँ पे और हमारे साथ में हमारे ये बहुत ही अजीब शख्सियत है यहाँ पर शासी पर दिखाई दे रहे हैं अब्दुल नूर मलिक साहब अगर उनको मौका दिया जाए तो मैंने मौका तो उनको जरूर दिया जाएगा वो तो हर दिल अजीज है लेकिन आपको जो 5 मिनट दिया जाए उसको कर लें क्योंकि हमारे पैनल में जो लोग हैं उनका बनता है फिर हम माइक ले जाएंगे अब्दुल नूर साहब के पास जी में एक समझ की क्यामत
और आज ऐसा लग रहा है कि दुनिया जैसे कहते हैं दुनिया सिद्ध रूपी बदल रहा है, आज हकीकत में दुनिया सिद्ध में है आज टाइम में। तो इस मौके को भी हमें कहीं पर समझना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है, हमें घरों के अंदर रहने का मौका दिया है, हम अपने बच्चों के साथ में रह रहे हैं, तो हकीकत में अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करनी चाहिए दिन के ताल्लुक से, खासतौर से नमाज बच्चों के साथ पढ़ें, अगर कोई बड़ा बच्चा है तो उसको भी नमाज पढ़ाने के लिए उसे आगे बढ़ाएं और कुरान करीम की तिलावत करें, बच्चों की कुरान की सलाह करें, अच्छे तरीके से उनको कुरान पढ़ना सिखलाएं, नमाज का तरीका क्या है और इसी तरीके से अज़कार क्या है, इन सारी चीज़ों की तरफ हमें ज़्यादा तवज्जो और ध्यान देना चाहिए। इसी तरीके से अगर हमें मौका मिले कोई छोटी किताब मुतय्यन कर लें अकेले के ताल्लुक से या फिर हदीस के ताल्लुक से, हम उन किताबों के चंद सफ़ात पढ़ें, या अगर कोई बच्चा पढ़ना जानता है घर के अंदर बड़ा बच्चा है वो पढ़ लेता है कोई भी सवाल, तो उसको हम मुकदम करें कि वो दीनी बातें पढ़े और उस तरीके से ताकि बच्चों के अंदर दीनी उम्तहान पैदा हो, बच्चों के अंदर दीन के तआल्लुक से जज्बा और शौक पैदा हो। अगर हम अपने घरों के अंदर वक्त पर अदाएँ होती हैं उसी वक्त पर बच्चे आए उन्हों करके नमाज पढ़ें और आप नमाज पढ़ाएँ और उनको कुछ दीनी तोजीहात पेश करें, तो हकीकत में ये हमारे लिए बहुत ही बेहतरीन मौका है और हम अपने बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा वक्त दे सकते हैं और आज कल ऐसा माहौल बना हुआ भी है कि हम अपने घरों में रहें, लिहाजा हमें अपने बच्चों की तरबियत और उनकी इस्लाह और इस तरीके से दीनी चीज़ें उनके अंदर पैदा करना चाहिए, उजागर करना चाहिए, ताकि ये बच्चा हमें बाहर निकल करके किसी दुश्वारी और मुश्किल का सामना ना करना पड़े। जजाक अल्लाह खैर शेख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर नूर साहब। अब चूंकि ये हल्का इख्तिताम को अपने आखिरी मंजिल की तरफ जा रहा, तकरीबन हम लोग इसको ख़त्म करने वाले हैं, तो ये आखिरी मैसेज आप क्या देना चाहेंगे एज ए डॉक्टर कि हमें किन किन चीज़ों की तरफ, चूंकि इसको देख रहे हैं, मैं समझता हूँ कि जिनके जिनके कैमरे नहीं खुले हुए हैं वो अपने फैमिली के साथ बैठ करके इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, क्योंकि ये प्रोग्राम बहुत अहम है, इसकी अहमियत का अंदाज़ा मैं आपको लगाऊँ, जैसे ही मैंने मैसेज वायरल की तो इतने लोगों के उसके ऊपर शुक्रिया है कि मैं बयान नहीं कर सकता, इसका मतलब यह है कि ऐसे प्रोग्राम्स होने चाहिए और बार बार होने चाहिए। तो सबसे पहले तो अल्लाह ताला की तौफीक और उसका शुक्र, उसके बाद आपका शुक्रिया कि आपने 9 बजे का टाइम देकर, अभी 10 बज रहा है लेकिन आप हैं हमारे साथ, और मैं आप लोगों को एक बात और बताता चलूँ कि ये डॉक्टर नूर साहब हैं और इत्तेफाक से हमारे शागिर्द भी हैं, इत्तेफाक से हमारे शागिर्द भी हैं और मैं इनका उस्ताद भी हूँ, लेकिन कई दफ़ा ऐसा होता है कि मैं इनकी शागिर्दी अख्तियार कर लेता हूँ ये मेरे उस्ताद हो जाते हैं, तो ऐसा होता है उस्ताद शागिर्द शागिर्द उस्ताद का सिलसिला चलता रहता है, और मैं बहुत शाकिर ममनून हूँ डॉक्टर साहब का कि ये जिस हॉस्पिटल में रहते हैं जब मैं वहाँ जाता हूँ तो अल्लाह ताला ने जजाए खैर दे कि अपने तमाम काम काज को छोड़ करके मुझको लेकर के बैठते हैं और मुझको बतलाते हैं कि आप ये एहतियाती तदाबीर करें, ये वर्जिश करें और उसके ऊपर हिम्मत अफजाई भी करते हैं, तो बहुत शुक्रिया। मैं ये कहना चाहता था कि चूँकि पेरेंट्स इसके अंदर बहुत ज़्यादा सुन रहे हैं तो आप उनको कुछ नसीहती कलमात कहें कि वो घर में क्या क्या एहतियाती तदाबीर करें, और उन बच्चों से भी मैं गुजारिश करूंगा कि जो बच्चे इसको सुन रहे हैं, सिर्फ पेरेंट्स की जिम्मेदारी नहीं है बेटा, जिम्मेदारी उनके साथ साथ आपकी भी है, क्योंकि आप अगर घर में उधम मचाएंगे तो वो आपके पेरेंट्स क्या करेंगे, इसलिए ज़रूरी है कि आप पेरेंट्स का साथ दें, उनके साथ कोऑपरेट करें और उनकी मदद करें। जी डॉक्टर साहब, माइक आपके साथ है और आप हमारे नाज़रीन को जो चाहें और नसीहत कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शेख साहब, बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन आए, इस प्रोग्राम में बहुत सारी नॉलेज शेयर हुई। जी, अच्छा मैं एक बात कहूँगा, जब मैं आयरलैंड में था तो लोग मुझे कहते थे कि इस्लाम को एक सेंटेंस में एक्सप्लेन करें, व्हाट्स इस्लाम। जी, तो मैं कहता था इस्लाम की कौन सी चीज बताएं, इसमें तो हजारों चीजें हैं, तो मैंने उनको एक जवाब देता था, इस्लाम इज द रिलीजन व्हिच प्रिवेंट्स फ्रॉम द कंटामिनेशन, इस्लाम वो मजहब है जो हमें कंटामिनेशन से, जो है कोई चीज हमें लग जाए खराब कर दे उससे हमें बचाता है, तो ये प्रिवेंशन का रिलीजन है। हम हर एस्पेक्ट में इसको अगर हकी कबूल करें, तो अगर हम इसको कोरोना वायरस के हिसाब से करें तो पहली बात ये है कि अपने हाथों को बार बार धोएं, दिन में दो चार मरतबा टूथब्रश करें, दो मरतबा गार्गल्स करें नमक के पानी के साथ, पानी ज्यादा रखें 8 से 10 गिलास पानी के लिए, लेकिन जिन लोगों को गुर्दे का मसला है तो वो कम पानी पीने के लिए उनको डॉक्टर कहते तो कमी पिए, वो ज्यादा नहीं पिए। अच्छा, रही बात यह है कि हम क्या होता है कि आजकल हम डिजिटल लाइफ में हैं तो हम कंप्यूटर का
क्या डॉक्टर साहब, अगर वो सिस्टम आपका अपना पर्सनल हो तो कोई नहीं उसको छूता है। अगर पर्सनल भी है तो उसको साफ रखना आप पे फर्ज है कि आप अपनी चीज को भी साफ रखें। नहीं जैसे वो कवर लगाने वाली बात है, कवर लगाना जरूरी है कि बगैर कवर हम चला सकते हैं उसको? अगर आप अकेले यूज कर रही है लेकिन अगर आप पब्लिक प्लेस पे कहीं छोड़ते नहीं है तो आप ठीक है, उसको कपड़े से साफ कर लें, कुछ यूज करें। अगर आपको ये पैरों पर छोड़ जाओ और कोई इसको आके उठले मार देगा तो बेहतर ये कि उसपे कवर लगा दें या प्लास्टिक की शीट जो आती है वो उसके ऊपर रख दें और उसके ऊपर ही आप यूज करें, फिर आप उस शीट को हटा दें। ये कर सकते हैं अपनी चीज। अगर आप सिर्फ सिंगल यूजर है, घर में यूज करें, कोई और यूज नहीं करा तो फिर जरूरत नहीं। जी जी हाँ जी, नसीहत मुझे याद रखना। जी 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 ये क्या तदाबीर के सफाई का इस्तेमाल जरूर करें। अगर आप मार्केट जा रहे हो, बाहर जा रहे हो, तो वापसी में आके अपने कपड़े वगैरह चेंज कर लें, हाथ वगैरह धो लें। ऐसा नहीं कि वही आपके दो दो तीन तीन दिन तक वही जो कपड़े आप यूज कर रहे हैं। स्पेशली हम जो यहाँ पे जो स्कार्फ यूज करते हैं सऊदी अरेबिया में, स्पेशली इसको आप मार्केट में जा रहे हैं तो वापस आके इसको चेंज कर लें। और जो लोग सऊदी लोग हैं जो वहाँ पे अपना गुथरा जो यूज करते हैं तो वो तो एक ही होता है और उसको बार बार टच किया जाता है, तो इसका भी ध्यान करें, उसको भी साफ रखें कि कम से कम आपको इन्फेक्शन वहाँ से ना लगे। ठीक है, तो ये बुनियादी चीजें हैं जो आपको करनी है। बाहर मार्केट में जाने से अवॉइड करें कि बाहर ज्यादा ना निकले, अपने घर में रहें या आपकी कॉलोनी तक रहें। और अगर आप किसी जगह पे रह रहे हैं, जैसे एक सवाल आया तो अगर घर में नमाज पढ़े तो किस तरह पढ़े, तो अगर आप नमाज पढ़ रहे हैं चार लोग हैं तो आप जमात बना सकते हो, एक मीटर का डिस्टेंस रखें, एक बंदा एक जगह पे खड़ा हो दूसरे पे दूसरा हो इस तरह से, लेकिन किलो शोल्डर टू शोल्डर खड़े ना हो, लेकिन आप घर में भी हो। अगर आप घर में हैं तो आपके पास सोफा सेट है, कोई इधर बैठ जाए कोई उधर बैठ जाए, एक ही सोफे पे चार लोग पांच लोग ना बैठे, कोशिश ये करें। आपको पता नहीं कि किस बंदे ने इन्फेक्शन कैरी कर लिया, 15 दिन लगेंगे उसको डायर होने या 10 दिन लगेंगे तो पता नहीं, तो एहतियात जरूरी है। बाहर की चीजें लाएं तो उनको पानी के साथ, नीम गर्म पानी के साथ धो लें, साफ कर लें, फिर आप उसको इस्तेमाल करें। खाएं कैसे ना खाएं, रखी हुई चीज कोई भी नहीं खाएं, बाहर की कोई खुली हुई चीज आए तो उसको इस्तेमाल ना करें। शुगर नहीं, नंबर नहीं, जो भी चीजें आप इस्तेमाल करें वो सील पैक हो और उनको खोल के अंदर से आप खा सकते हो। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब जुड़ने के लिए। लेकिन अब कबल इसके कि मैं शेख मसूदीन किफातुल्लाह साहब की तरफ चल करके उनसे कुछ नसीहत कलमात लें, हमारे कुछ जो नाजरीन हैं, मैं चाहता हूं कि हम उन तक माइक ले जाएं, माइक खोलें ताकि हम उनके फीडबैक को जान सकें कि क्या ऐसे प्रोग्रामों की अहमियत है या ऐसे प्रोग्राम बस नहीं करने चाहिए या ऐसे प्रोग्राम और बड़े पैमाने पर होने चाहिए और हमारे जो मकातिब हैं या हमारे जो मशाइख हैं उनको भी यूज़ करना चाहिए। तो सबसे पहले चूँकि हमारे मेहमान हैं इस लाइव में या इस क्लास में और हमारे बड़े अजीज़ भी हैं, हम सारे लोगों के हर दिल अजीज़ हैं, वो अब्दुल नूर नमली साहब। मैं नमली उनको इसलिए कहता हूँ कि मैं बैकग्राउंड बता दूँ कि वो चूटीवा के हैं, चूटीवा के चूटी युवा से, तो इसीलिए नमली के उससे वो लोग मशहूर हैं नमली। हमारे यहाँ एक साहब फूलपुर के हैं तो वो अजहरी लिखते हैं, तो बड़ी अच्छी चीज़ है भैया, वहाँ तो कन्फ्यूज़न है, अजहर ही अजहर से हो जाएगा, मैं समझता हूँ। बहरा बोलो का जी, आवाज पहुंच रही है अब्दुल नूर साहब तक मेरे ख्याल से, और मैं उनका माइक खोलना चाहूंगा। जी अब्दुल नूर साहब, मैंने आपके तारुफ में कहा है कि अब्दुल नूर नमली साहब, मैंने बताया भैया कि आप चूटीवा के हैं और चूटी को अरबी में नमल कहा जाता है, इसलिए नमली कहा कहते हैं हम लोग, तो आपको कोई एतराज तो नहीं इसके ऊपर अब्दुल नूर साहब? मुझे लगता है आप लोगों को देख करके फूलपुर वालों ने भी अजहरी लिखना शुरू कर दिया है। बहरहाल अब्दुल नूर साहब, मैंने माइक आपको इसलिए दिया है कि आप ये बताएं इस प्रोग्राम के ताल्लुक से कि ये आपको कितना अच्छा लगा और इसके बारे में आपका फीडबैक क्या है, क्या ये बड़े पैमाने पर होने चाहिए या नहीं होने चाहिए? मैंने बहुत सारी चीजें इसमें डॉक्टर मोहन साहब ने जो बताई वो मुझे यहाँ इंडिया में रहते हुए
जी तो बहुत सारी बातें इसमें जो है बताई है डॉक्टर नूर साहब ने, जो इंशाल्लाह हम आगे भी जो हमारे मुंतब हो जाएंगे इस बात को, तो बहरहाल ये प्रोग्राम बहुत ही बेहतर है और मुस्तकबिल में होना चाहिए, बहुत जरूरी है और इससे लोग जो है काफी लोगों को इसमें फायदा ही मिलेगा इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया इजहार ख्याल फरमाने के लिए अब्दुल नूर साहब, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, अपने हिफ्ज़ अमान में रखें। मैं एक आध लोगों से फीडबैक और लूँगा। यहाँ सैयद मुअज़्ज़म साहब हैं, सैयद मुअज़्ज़म साहब आपके पास एक मिनट है, एक मिनट में अपना फीडबैक बयान करें कि इस प्रोग्राम को आप चूँकि मेरे ख्याल से एक हफ्ते से देख रहे हैं और आज के प्रोग्राम में बिलखसूस बताएं कि क्या ऐसे प्रोग्राम्स बड़े पैमाने पर होने चाहिए, इसकी हिफाजत के तालुक से आप नज़र डालें कि क्या समझते हैं कि ऐसे प्रोग्राम्स अरेंज करने चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया सैयद मुअज़्ज़म साहब आपको अपनी राय जाहिर करने के लिए। अब मैं माइक यहाँ हमारे इस ग्रुप में एक साहब हैं जो बहुत ही ख़ास हैं, ख़ास ये माना करके हैं कि वो खुद यूनिवर्सिटी में हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ दमाम में, जहाँ से डॉक्टर नूर साहब हैं, लेकिन वो उनकी फैकल्टी अलग है, वो लाइब्रेरी में होते हैं और वो दावा के फील्ड से जुड़े हुए हैं। मैं समझता हूँ कि जो टेक्नोलॉजी मैंने कुछ सीखी है उनमें उनका बहुत बड़ा हाथ है, उन्होंने मुझे थोड़ा हल्का फुल्का एडिटर बना दिया है, लेकिन अभी वो एडिटिंग मैंने छोड़ दी है कुछ जरूरत की वजह से। उनका नाम आसिफ साहब है, मैं आसिफ साहब की तरफ जाना चाहूँगा, अगर अवेलेबल हो सके वो तो ज़रूर मैं उनसे कहूँगा कि आसिफ भाई आप बताएं इस प्रोग्राम के ताल्लुक से कैसा रहा, चूँकि आप इसको यूज़ करते हैं, इसके ज़रिए से पढ़ाते हैं तलबा को, तो ये हमारा जो ये प्रोग्राम रहा, डॉक्टर नूर साहब आए, शेख मसीउद्दीन साहब आए, डॉक्टर वसीम साहब आए और शेख परवेज साहब ने ज्वाइन किया हमें, तो इस तरह के प्रोग्राम के बारे में आपकी क्या राय है? रियाज साहब वालेकुम सलाम, या आपने वक्त दिया और बहुत अच्छा लगा कि इस तरह का प्रोग्राम हमारे इस हल्के में और दावा सेंटर को ये अलग तकलीफ दी कि आपने इस तरह का प्रोग्राम अरेंज किया, और बेशक ऐसा प्रोग्राम बहुत अहम है क्योंकि जिसमें आपने हर तरह के लोगों को इकट्ठा किया है, जिसमें उलमा भी शामिल थे और मेडिकल फील्ड से डॉक्टर नूर साहब ने उनको आपने दावत दी, तो ये बहुत ज़बरदस्त एक कहने के एक फोरम आपने सबको दिया कि सब लोग अपनी अपनी राय हर लिहाज से जिसमें जो एक्सपर्ट्स हैं वो दे सकें, और उन्होंने भी बहुत सवाल किए और मैंने देखा तो ज़बरदस्त है, और इसको बल्कि जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि इसमें क्योंकि इम्प्रूवमेंट आ गई है और मजीद तजर्बात हो रहे हैं और अभी वायरस के ऊपर यानी क्या क्या कुछ जो तजर्बात है उसमें जो ट्रायल्स चल रहे हैं उनमें क्या बताया जाएंगे, तो मेरे ख्याल में इसका दोबारा फिर प्रोग्राम बोलना चाहिए जिसमें उस हवाले से जो नई जो उसमें कहने की इम्प्रूवमेंट्स आएंगी और जो नई चीज़ें आएंगी तो उनकी मजीद फीडबैक भी मिल जाए और उस हवाले से जो इकदाम मजीद आगे करने की पड़ेगी उसके ऊपर दोबारा से गौर वापस किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया आजिफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने सजेस्ट दिया, और मैं डॉक्टर नूर साहब से मैंने बात चूँकि आज ही बात हुई, मैं बैठा था नमाज के बाद मेरे ख्याल से ये जोहर के बाद, तो मेरे जहन में बात आई कि क्यों ना इस तरह का प्रोग्राम किया जाए, चूँकि डॉक्टर नूर साहब से मैं बहुत करीब हूँ और वो मुझसे बहुत करीब है, तो मैं मुकम्मल यकीन के साथ उनको फ़ोन किया कि आप इनसे टाइम ज़रूर मिल जाएगा, और जब आपने टाइम दे दिया तो मैंने इनसे कहा कि एक दो चार की और टीम अगर मिल जाए मुझे तो बेहतर होगा, लेकिन उन्होंने कहा कि परवेज साहब वो बहुत मशगूल है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा, उन्होंने कोशिश किया होगा, शायद कामयाबी नहीं मिली होगी, लेकिन इसको अगर हम पहले से मुरतब करेंगे तो दो चार डॉक्टरों की टीम अगर हमारे पास पैनल आ जाए, मशाइख हमारे साथ हों, जैसा कि आज हमारे साथ शेख मसीह साहब थे, शेख परवेज साहब थे, डॉक्टर वसीम साहब थे जो शायद अभी नहीं है किसी मसरूफियात की वजह से निकल चुके हैं, तो इंशाल्लाह इसको और बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। अब मैं माइक देना चाहता हूँ हमारे राका के हैं और हमारे बहुत करीबी भी हैं नूरुल कमर साहब, तो नूरुल कमर साहब अगर अवेलेबल हों अब्दुल्ला तुम्हारे पास तो जरा माइक उनको कैमरा उनको दीजिए, नूरुल कमर साहब से हम कहेंगे कि आप भी कुछ इजहार ख्याल फरमाएं। नूरुल कमर साहब सलाम अलैकुम।
वालेकुम सलाम। नूर कुमार साहब अपना फीडबैक कुछ बताएं इस प्रोग्राम के ताल्लुक से, आपके साहब जाते हैं कंटिन्यूस को देख रहे हैं, आप भी ज्वाइन होते हैं, तो ये प्रोग्राम कैसा रहा क्योंकि आप शुरू से हैं, तो बताएं जरा इसके बारे में। मैं देखा शायद मैं एक डेढ़ घंटे तक देखा, बहुत अच्छा वक्त के हालात के हिसाब से बहुत अच्छा प्रोग्राम रहा। अल्लाह ताला आपके कामशुदों को फरमाए, और खासकर आपने जो एक मेडिकल टिब्बी और जो इस्लामी दोनों नुकते को जो एक जगह इकट्ठा करके लोगों के सामने पेश किया, ये बहुत अच्छी चीज़ है। और लोगों के बहुत सारे जो सवाल या मन में, खासकर नमाज के बारे में जो दिया गया या बहुत सारी चीज़ें थी, उस सवाल का समझती एक तरीके से मुकम्मल जवाब मिल गया। तो इसमें इस्लामियात और तिब्बी नुकते की तरफ से दोनों चीज़ों को जो आपने जमा करके लोगों के सामने पेश किया, वो बहुत अच्छी चीज़। अल्लाह ताला आप लोगों की कोशिशों को कबूल फरमाएं, और ख़ासकर इस मर्ज को मत मुसलमान या मुस्लिम ममालिक से ज़्यादा दूर रखें ताकि इसका असर दुनिया में पड़े। अल्लाह ताला हमारे जो पांच लोग वजू बनाते हैं उसको मतलब यह है कि इस मर्ज में उसको एक तरह से हीला बना दे। बहुत बहुत शुक्रिया। और जैसा कि डॉक्टर साहब ने भी इस बात की तरफ इशारा किया था कि हम मुसलमान अगर हकीकत में मुसलमान बन जाए, यानी मैं ये कहूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में अगर कोट करना चाहूँ आप लोगों के सामने कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे इकराम से पूछा कि हलिया कर अंदर से, यानी आप तसव्वुर करें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के बीच में हैं, और सहाबे इकराम को अल्लाह के रसूल ने जब कोई बहुत अहम बात हुआ करती तो यूँ ही पूछा करते थे, क्या ख्याल है आप लोगों का, यानी मशवरे के तौर से। तो अल्लाह के रसूल ने पूछा कि अराए तुम लोग कि ये बताओ कि क्या ख्याल है आप लोगों का कि अगर किसी के घर के सामने नहर हो, नहर, अभी डॉक्टर नूर साहब ने कहा कि हम पांच बार हाथ धुलते हैं, अल्लाह ताला के सामने खड़े होते हैं, अल्लाह से बहुत ज़्यादा करीब हो जाते हैं, तो हमें क्या डरना, यकीनन हमें क्या डरना, यानी हमारा रिश्ता अल्लाह तबारक व तआला से इतना करीब है कि आप सोचिए कि अल्लाह के रसूल की हदीस है कि बंदा जब सजदे की हालत में होता तो अपने रब से सबसे करीब होता है, वही रब उसी के हाथ में सब कुछ है, शिफा मरद बीमारी सेहत सब उसी के हाथ में है। तो मैं कही रहता कि अल्लाह के रसूल ने सहाबे कराम से कहा कि क्या ख्याल है आप लोगों का कि किसी के घर के सामने नहर हो और उस नहर में पांच मरतबा नहाए तो क्या उसके मैल जिस्म में कुछ मैल कुचैल बचेंगे। तो सहाबे कराम ने कहा कि नजरिए लायक का मंदिर नहीं है कि अल्लाह के रसूल कुछ भी नहीं बचेगा अपने घर में। फज़ालिका मसलु सलवात अल-खम्स यमहु अल्लाह बिहिन्ना अल-खताया, यही मिसाल पंच वक्त नमाज की है, इसके जरिए से अल्लाह तबारक व तआला इंसान के गुनाहों को खत्म कर देता है। हम जब वजू करते हैं तो हमारे इन पोरों से यानी अंगुलियों से आज़ा से जो हमारे वो पानी टपक रहे होते हैं उनसे गुनाह टपक रहे होते हैं। आप सोचिए कि हमारे गुनाह झड़ जाते हैं तो वायरस की क्या हकीकत है, वायरस भी झड़ जाएंगे। इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों ज़रूरत है अल्लाह तबारक व तआला से जुड़ने की। जैसा कि नूर साहब ने कहा कि ये पंच वक्ता जो वजू है, पंच वक्ता नमाज है, अगर इसको हम सिद्दे दिल से, जैसा कि हम सारे लोग जानते हैं कि दो चीज़ें बड़ी अहम हैं किसी भी इबादत की कबूलियत के लिए, दो अहम शर्तें हैं कि उसके अंदर इखलास हो और वो काम हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल के मुताबिक कर रहे हैं, तो आप यकीन मानें कि सारी बीमारियाँ बुराइयाँ वैसे हमसे ख़त्म हो जाएंगी। तो अब तकरीबन बहुत सारे लोगों ने अपने इजहार ख्याल फरमाया है, अब मैं आखिरी माइक अपने मोहतरम शेख शेख मसीहुद्दीन हफीज़ुल्लाह को देना चाहूँगा और आपसे कहूँगा कि शेख आप ही इख्तिताम फरमाएं इस मजलिस का, आपने कुछ नसीहतें कल वास्ते, वैसे बातें तो बहुत ज़्यादा हो गई हैं, मेरे ख्याल से रिकॉर्डिंग ये बतला रहा है कि 2:28 प्रोग्राम चल चुका है, और अगर मैंने इसे पे ना किया होता तो अब तो मुझे लगता है कि 4 बार रिकॉर्ड चुका होता। तो बहरहाल अल्लाह का शुक्र है, और मैं आपको बताऊँगी कि मैंने पे नहीं किया, आप ही जैसे लोगों में से एक बंदे ने पे किया है, तो अल्लाह ताला उन्हें जजाए खैर दे और उनके लिए यह अमल सदके जारिया बनाए। तो इस तरह से एक मैसेज मैं आप सारे लोगों को देना चाहता हूँ कि देखें दावत का कोई खास विरसा नहीं है, कोई खास स्टेज नहीं है कि आप शेख साहब हैं तो आपके सामने बुखारी मुस्लिम है जब ही आप दावत का काम कर सकते हैं। आप दावत का काम घर बैठे भी कर सकते हैं, आप दावत का काम अपने फील्ड में भी कर सकते हैं। तो ये एक तरह से दावत है, अगर उन्होंने इसे अवेलेबल कराया स्टेज और 2 घंटा या 2.5 घंटे से प्रोग्राम चल रहा है और प्रोग्राम इस तरह से चल रहा है कि डिस्कनेक्ट नहीं हुआ,
तो आप समझ सकते हैं कि इसकी फादियत को अगर डिस्कनेक्ट हो जाता तो शायद कुछ लोग चले जाते, कुछ लोग बोलते छोड़ो यार पता नहीं खत्म कर दिया शेख साहब ने, पता नहीं नेट डिस्कनेक्ट हो गया। तो शेख मसीह साहब मैं आप तक पहुंचना चाहता हूं और इस गुजारिश और इल्तमास के साथ और शुक्रिया के साथ कि आपने बहुत अच्छा वक्त दिया हमें, हम लोगों को और हमारे नाज़रीन को बहुत सारी बातें हमने बताई हैं। आप हैं डॉक्टर नूर साहब हैं, शेख परवेज साहब हैं और डॉक्टर वसीम साहब हैं, जाहिर सी बात है। तो ये आखिरी कलमा आपका क्या होगा, जाहिर सी बात है मुफीद बातें बताएंगे इंशाल्लाह, तो बता करके फिर इंशाल्लाह हम अपने इस लाइव को ख़त्म करेंगे। अल्लाह ताला आपको जुदाई खैर दे, लेकिन आप अपना माइक खोल लीजिए। जी जी, सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं अव्वलन व आखिर, और जितनी बातें जिक्र की गई हैं बहुत सारे लोग इन बातों को जानते थे, लेकिन कुरान की शायद की रोशनी में मदद के फिर नजिक्रा तनफ में नसीहत के नसीहत लोगों के लिए फ़ायदेमंद है। यकीन लोगों को याद दहानी या की कराई गई है, लोगों को बातें याद दिलाई गई हैं ताकि अमल कर सकें, और याद दहानी के तौर पर इंसान को जैसे कि शुरू से आखिर तक हम लोग यही कह रहे हैं कि अल्लाह की तरफ रुजू करें, अल्लाह की तरफ गुजराएँ आजिशी बेबसी और अपने अपने कमज़ोरी का मुताजी का अल्लाह के सामने रोना रोए। अल्लाह ताला अपने बंदों को मेहरबान है, गफूर है, रहीम है, रहमान है, वदूद है, ये अल्लाह के सब असमा हैं। लिहाजा हमें अल्लाह के को कसरत से याद करना चाहिए और अल्लाह से तौबा और इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मन नज़म इस्तिग़फ़ार जअलल्लाहु लहू मिन कुल्लि हम्मिन फ़रजा ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب। जो बंदा हर वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा इस्तिग़फ़ार करता है, अल्लाह उसके हर तंगी को, परेशानी को, गम को, टेंशन को दूर कर देता है। और अल्लाह खुद कहता है कुरान में उमा कान अल्लाह मुअज़्ज़िबहुम हुम यस्तग़फ़िरून। अल्लाह को क्या पड़ी है कि बंदों को तकलीफ में मुब्तला करे, अज़ाब दे, अगर वो इस्तिग़फ़ार और तौबा करते रहते हैं। तौबा इस्तिग़फ़ार से अल्लाह मुसीबतें परेशानियाँ हटा देता है, गम के बादल को अल्लाह ताला टाल देता है। और अल्लाह उसके आगे फरमाता है कि अगर लोगों के पास मुसीबत आती है और उस वक्त को अल्लाह को याद कर लें तो अल्लाह ताला उनकी मुसीबतों को दूर कर देता है। साथ ही साथ कुरान वाले ने शिफा के लिए अल्लाह को उतारा है, इन हालात में जबकि लोगों के पास आमीर नहीं है, घरों में बैठे हुए हैं, तो खुद कुरान की तिलावत करें और अपने बंदों से तिलावत करें व बच्चों से तिलावत करवाएँ। अल्लाह कुरान फरमाता है वनज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफाउन व रहमतुन लिल्मुमिनीन। हमने कुरान को रहमत के लिए और शिफा के लिए उतारा है, लिहाजा हमें ज़्यादा से ज़्यादा कुरान की तिलावत करनी चाहिए, कुरान को गौर और तदब्बुर से पढ़ना चाहिए। साथ ही साथ सदका और खैरात ये भी एक अजीम इबादत है, इससे लोग क्या है बिल्कुल नाआशना हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया दाउ मर्दाकुम बिस्सदका, सदका से अपने मरीजों के का इलाज कीजिए। जाहिर सी बात है बीमारी आम हो चुकी है, इंसान बीमारी से घबराया हुआ है, डर रहा है, तो ऐसे हालात में इंसान को सदका और खैरात कसरत से करना चाहिए। और ये सदका और खैरात जहाँ मुसीबतें टालती हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के गज़ब को दूर करती हैं, अल्लाह ताला इसे आखिरत में हमारे लिए मेहनत भी करके रखता है। इंशाल्लाह अगर फरमाता है वअनफिकू खैरन लिअन्फुसिकुम, आप खर्च करो अल्लाह के रास्ते में, ये तुम्हारे ही लिए फ़ायदेमंद होगा। तो मैं इन्हीं बातों पर अपनी बातें समेटते हुए कहना चाहूँगा कि आप अल्लाह के तरफ रुजू हो, तौबा इस्तिग़फ़ार करें, कुरान की तिलावत करें, जो भी तौफीक हो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम सदका व खैरात करें, गुनाहों से दूर रहें और अपने नफ्स का मुहासबा करते हुए अल्लाह की अजमत का इकरार करें और अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा इस्तिग़फ़ार करते हुए, गुनाहों से तौबा करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद करें। अल्लाह ताला मेहरबान है, रहीम है, रहमान है, हमारे ऊपर से जल्द ही मुसीबतों को टालेगा। दुआ है कि मौला हमारे ऊपर सारी दुनिया के ऊपर, आलम इस्लाम के ऊपर, आलम इंसानियत पर जो बला जो मुसीबत आई है, अल्लाहुम्मा इरफा अन्ना अलवबा वलवा अलबला वलवबा या अरहमर राहिमीन, ऐ रहम करने वाले इस मुसीबत को हमारे ऊपर से टाल दे। जज़ाकअल्लाह खैर शेख साहब, मैंने ये वादा किया था कि ये आखिरी होगा, लेकिन अभी मैंने कमेंट में देखा कि हमारे बहुत ही अजीज़ दोस्त जो मदीना यूनिवर्सिटी में हैं और वो मेरे ख्याल से मास्टर कर रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि वहाँ उनका भी फीडबैक ले लिया जाए। सुफियान साहब हैं, सुफियान मदनी हफीज़ुल्लाह, मैं माइक उनका खोलूँगा, सुफियान काजी साहब का, आप भी कुछ इसके बारे में फीडबैक जाहिर करें सुफियान साहब कि क्या इस प्रोग्राम के ताल्लुक से ये प्रोग्राम कैसा लगा आपको,
और ऐसे प्रोग्राम्स हमें अलग पैमाने पर करने चाहिए और इसको हमें मुतारफ कराना चाहिए, चाहे वो हिंदुस्तान में हो या सऊदी अरबिया में हो या हम जामिया के बच्चे हैं वहाँ से भी हम इस प्रोग्राम को चला सकते हैं। तो मैं माइक आपका खोलूँगा और अपना पहले माइक आप खोल लीजिए ताकि मैं आपका माइक खोल सकूँ ताकि आप पार्टिसिपेट कर सकें। सुफियान साहब, सुफियान साहब, सुफियान काजी जी, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह जी। सुफियान साहब, खुशी का मौका चल रहा है, मैं तो इस लाइव को नहीं। अरे नहीं, कैसी बातें कर रहे हैं शेख, लेकिन बहुत करीब दिन में आना कुछ जमा की है, डॉक्टर्स मन किया और मत कोई जमा ये डॉक्टर बच्चे आपने को बहुत ही मेरे काबिल है, इस तरीके की अवेयरनेस और भी होना चाहिए और भी लोगों को इसके साथ जुड़ना चाहिए और इस प्रोग्राम में जो है इस्लाम की हकानियत पर और इस्लाम की जो तालीमात है तहारत के ताल्लुक से और कोरोना वायरस के ताल्लुक से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तिल से मुतालिक अहम मालूमात है उस पर डिस्कशन होना चाहिए इंशाल्लाह। आपने देखा होगा कि पोप फ्रांसिस्को ने आज जो है ऐलान किया है कि सारे वर्शिपर अपने अपने रूम में और अपने अपने घरों में बैठकर ऑनलाइन वर्शिप करें, यानी वो अपने जो टूल्स है वहाँ से अदा करेंगे और सारे अपने वर्शिपर वहाँ घरों में बैठ जाए। हम तो इतना इस्लाम में हमें इतनी वाजिश और साफ कि हम कुछ दिन में इबादत में चाहे घर में हमारी इबादत जैसे हमारे लिए बयान किया है हम बिल्कुल वही करते हैं। और हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह ये इबारत अदा करते हैं पर बहुत सारे घूम रही है कि इस तरीके की उपाय बहुत सारे आई, लेकिन यह है कि जब जब हमने इस वबा को के इजाने के लिए बिदात का इर्तिकाब किया तो इसमें इजाफा होता गया, इसमें कमी नहीं होती। बिल्कुल सही जी, बिल्कुल सही। इस तरीके की जो बहुत सारी रहनुमाइयाँ हैं वो बिल्कुल सामने आना चाहिए। आज मैं एक फ्रांस का न्यूज पेपर देख रहा था, उन्होंने ऐलान किया है कि फ्रांस के एक पादरी को जो है युवा और वहीं से जो है चर्च से मुंतकिल हुआ, बहुत सारे चर्च किया था क्योंकि मेरा मौसम सराहनीयत है जी, तो ये अपडेट्स लेना पड़ता है जी जी। अब तक मस्जिद का और किसी भी इबादत खान इस्लामी इबादत खाने का ऐसा कोई तस्वीर नहीं आया है, ये हमारी तहारत हमारे वजू और अल्लाह के नबी तक की दीन की पाकीज़गी के ऊपर ही है जो वहाँ तक आनी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह है इंशाअल्लाह कल देखता रहा। बहुत शुक्रिया सुफियान साहब जुड़ने के लिए, अल्लाह ताला आपको जदाए खैर दे। इंशाल्लाह नेक्स्ट हमारा प्रोग्राम जो होगा हम जामिया से भी जो मशाइख हैं जो दकातरा हैं उनको भी ज्वाइन करेंगे और जो तिब के मैदान में हैं डॉक्टर नूर साहब के तवसुस उनको भी लाएंगे, हमारे यहाँ दावा सेंटर में लोग हैं मैं उनको भी ज्वाइन करने की कोशिश करूँगा। और इतना बेहतरीन प्रोग्राम है कि आप किसी बड़े आलिम को कनेक्ट करके बहुत बड़ा प्रोग्राम कर सकते हैं, चाहे वो आपके शेख मुद्दिन तंवर साहब हों या और भी जो हमारे शेख हैं मकसूदुल हसन साहब हैं या और जो बड़े बड़े उलमाए किराम हैं उनको हम कनेक्ट करके उनके रूम में बिठा करके हम दावत का काम कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे सुफियान साहब कि आपने पार्टिसिपेट किया और आपने एक बहुत अहम बात बताई ये चर्च वाली कि वहाँ से मुंतकिल हुआ और पता नहीं कितने चर्चों को उसने चपेट में ले लिया, जबकि ऐसा मसला या ऐसी खबर कहीं किसी मस्जिद से नहीं आई है। चूँकि हम वजू बनाते हैं इन अल्लाह युहिब्बुत तवाबीन व युहिब्बुल मुततहिरीन, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सारे लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखें और ये जो मुसीबत और परेशानी दुनिया में आई है अल्लाह तबारक व तआला इसे जल्द से जल्द ख़त्म कर दे, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपना मुराजा करें अपना मुहासबा करें शिरक व बिदअत से तायब होकर के अल्लाह तबारक व तआला की तरफ आ जाएँ। और फिर मैं आखिर में पहले भी शुक्र अल्लाह तबारक व तआला के लिए है, आखिर में भी शुक्र अल्लाह तआला के लिए है, लेकिन फिर मैं शुक्रगुजार हूँ आप तमाम हज़रात का जो पार्टिसिपेट किए, आप तमाम हज़रात का जिन्होंने शिरकत की और आप तमाम हज़रात का जो हमारे पैनल में आए डॉक्टर नूर साहब, शेख परवेज मदनी साहब, शेख मसीउल्लाह किफ़ायत मदनी साहब और दोस्तूर वसीम साहब, मैं आप तमाम हज़रात का शुक्र मंदून हूँ। अल्लाह ताला से इस दुआ के साथ अपनी बात को ख़त्म करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें जब तक इस दुनिया का ज़िंदा रखे इस्लाम का ज़िंदा रखे, हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हो इस्लाम पर हो। सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।
माशाल्लाह खूब भालो माशाल्लाह कम से कम 90 लोग आए थे।